Okay, so let's start. Welcome everybody. Myself Sachit Sanke. I am the Android Development Lead here at GDSC VJTI, and I will be beginning with the first part of our workshop today. So today we are going to create a login register app with the knowledge we learned in the past 2 days. Even if you have not attended the last 2 days, it is fine because we will be building it from the scratch. There may be some concept that you won't be able to understand, as well as the people who had attended it before, but you will get most of the concepts. So before going to the coding part, I would like to tell you about a way through which the majority of the Android apps are made in the industry as well. So the architecture. So there are different architectures in which apps are built. There is MVC, there is MVI, but the very modern way and the most used way in the industry is MVVM. So it means model, view model, model, view, view model. To understand this, we should first understand a few terms in this definition. So the first is the model. So say model can be considered as the way through which we interact with a database. So let's say there is a database, it may be SQL, Postgre, anything. So we cannot directly interact with the database through our Kotlin language. We have to first make an instance, or maybe you can call it as a repository as well. So first you have to create a way through which you can interact with the database. In simple terms, model is the way through which you write some functions or write some way through which you can retrieve data from your database. Talking about view, view, simple. View means the things that we can see. So view is the UI that we can see on our apps. And view model is a way of storing data that was on our UI. I'll explain you with an example itself. This is a flow diagram that we can see through which you can understand what a view model can be. So let's take an example of an app where there is a button. When we click on the button, the counter increases of how many times we have clicked on that button. So what happens is in Android, everything is an activity. An activity have a lifecycle model. So whenever we change the lifecycle, whenever we move our lifecycle, the activity is destroyed and again created. So there might be some things that can be lost. So to store things that are currently visible in our UI, but we do not want to store it in our database, can be stored in a view model. So we can see from this diagram, model, that is the way we interact with our database, that is connected to our view model. So our view model can read the data from our database, and it can also write data to our database, that is through the model. And anything that any changes that are caused in the database can also be known by the view model. Whereas our view model interacts with the UI in a way that it can send view model data. That is the data the data which is stored in our UI, but we do not want to store it back in our model. We want to store it in a way so that whenever the activity is destroyed, the data is not lost. And our view can also send UI events. So UI events can be anything that make any changes to our model, which make any changes to our database as well. And our view model is so smart that it has a watch over all the things that are changing in our UI, and it can even trigger some events based on those changes. But it was a bit more formal, but I'll tell you an example. If you have an app where you click on a button, it will show you a counter that you have clicked on. If you click on it, it will increment. But as soon as you have an app, मोबाइल हॉरिजॉन्टल कर दोगे, लैंडस्केप मोड में कर दोगे पोर्ट्रेट से, तो जो एक्टिविटी है वो डिस्ट्रॉय होके वापस बिल्ड होगा. और अगर तुमने व्यू मॉडल का यूज नहीं किया होगा
तो वो सारे इंक्रीमेंटेड जो भी काउंटर था वो पूरा जीरो हो जाएगा, क्योंकि अगर तुम्हारे तुम्हारे एक्टिविटी में ही तुमने जीरो करके रखा होगा तो स्टार्ट में, तो इसलिए हम लोग व्यू मॉडल यूज करते हैं। व्यू मॉडल में क्या होता है, हमें ऐसी जो भी चीजें जो एक्टिविटी डिस्ट्रॉय होने पर भी लूज नहीं होने देनी है वो सारी हम हमारे व्यू मॉडल में स्टोर करते हैं। तो क्या होता है, जब भी हमारी एक्टिविटी डिस्ट्रॉय भी हो जाएगी उसके बाद भी हमारी चीजें व्यू मॉडल में स्टोर होगी तभी भी। तो जब भी हमारा एक्टिविटी डिस्ट्रॉय होकर वापस से रिक्रिएट होगा तो वो गायब नहीं हो जाएंगी, वो सारी चीजें अभी भी वहां पर ही होंगी, हमारे व्यू मॉडल में स्टोर होगी। तो इसके वजह से जब भी हम लोगों का यूआई वापस से रीरेंडर होगा, वी कैन अगेन यूज द व्यू मॉडल का डेटा एंड वी कैन डिस्प्ले इट ऑन आवर ऐप। सो दिस इज द लाइफ साइकिल, एकदम सिंपल समझते हैं। जब भी हम हमारा ऐप ऑन करते हैं तभी एक्टिविटी क्रिएटेड वाला पार्ट स्टार्ट होता है, तभी वो एक्टिविटी क्रिएट होता है, ऑन स्टार्ट होता है और ऑन रेज्यूम। सो जब भी हम लोग ऐसे हमारे बैकेंड में ऐप्स चालू ही होते हैं, मतलब बहुत सारे ऐप्स हमारे चालू होते हैं पर हम करंटली एक ऐप में फोकस में होते हैं, तो जब भी हमारा ऐप फोकस में होता है तभी वो ऑन स्टार्ट के बाद वाली चीज़ें करते हैं। पर जैसे ही हम उसे बैकेंड में डाल देते हैं, लाइक कोई दूसरे ऐप पे फोकस करते हैं और वो हमारे बैकेंड में चालू रहता है, तभी वो ऑन ऑन रेज्यूम पे चले जाता है, ऑन पॉज पे चले जाता है, और वहाँ से जब भी हम लोग वापस से अपने ऐप पे आते हैं तो वो ऑन रिज्यूम हो जाते हैं। ये सारी चीज़ों में क्या होता है, हमारी एक्टिविटी कभी कभी ऑन क्रिएट होती है डिस्ट्रॉय होने के बाद, तो तभी क्या होता है हमारी चीज़ें क्लियर हो जाती है जो भी हमने डेटा रखा था। पर व्यू मॉडल का स्कोप देख सकते हो तुम लोग कि व्यू मॉडल का स्कोप हमेशा तभी क्लियर होगा जब भी ऑन क्लियर फंक्शन कॉल होगा। ऑन क्लियर फंक्शन कभी कॉल होता है जब भी हमारी एक्टिविटी का काम खत्म हो चुका है, ऐसा नहीं कि हम लोग ने रोटेट किया है और वो वापस आने वाली होती है, तभी तभी ऑन डिस्ट्रॉय और क्रिएट वाले फंक्शन चलते हैं। पर जब भी हमारी पूरी एक्टिविटी चेंज होने वाली होती है, हम लोग नेक्स्ट एक्टिविटी पे मूव ऑन करने वाले होते हैं, तभी ऑन क्लियर फंक्शन कॉल होता है और तभी हमारा व्यू मॉडल क्लियर होता है, सो दैट हमारे डेटा में हमारे रैम में स्पेस बचे। सो ये वाली चीज़ें हैं जो व्यू मॉडल हमें हेल्प करता है टू स्टोर डेटा टेम्पररी। ये कॉन्सेप्ट हो गया MVVM का, तुम्हें समझ गया होगा तो एक बार चैट में यस लिख दो, या फिर कुछ भी डाउट है इसके रिलेटेड तो तुम लोग पूछ सकते हो। ओके माइक तो समझ गया है, अंबुजा और किसी को कुछ भी डाउट हो तो पूछ सकते हो डायरेक्ट चैट में, कोई डरने की बात है ही नहीं, मतलब जो भी डाउट है सिंपलेस्ट से सिंपलेस्ट पूछ सकते हो। समझ गया है क्या, यस लिख दो एक बार अगर समझ गया है तो। क्या आई एम एक्सपेक्टिंग कि तुम लोग लिख नहीं रहे हो पर तुम्हें समझ गया होगा, एक बार मैं वापस रिवाइज कर देता हूँ। व्यू मॉडल क्या होता है, जब भी हमारा कुछ भी ऐसी चीजें जो हमारी यूआई पे सिर्फ चल रही थी, हमारे डेटाबेस में स्टोर नहीं है, पर उसे हमें स्टोर करके रखना है टेम्परेली, सो दैट व्हेनेवर आवर एक्टिविटी इज इवन डिस्ट्रॉयड इट द डेटा डजंट गेट लॉस्ट, वो हम हमारे व्यू मॉडल में स्टोर करके रखते हैं। जैसे कि और एक मैं इंस्टेंस देता हूँ कि समझ लो कि तुम लोग ने लॉग इन कर रखा है, तो लॉग इन कर रखा है तुमने पोर्ट्रेट मोड में मोबाइल रख के लॉग इन किया था, बट एज सून एज यू रोटेट योर फोन, अगर तुमने व्यू मॉडल नहीं यूज किया रहेगा तो तुम्हारा वापस से चांसेस है कि तुम्हें वो लॉग इन करने बोलते, क्योंकि तुम्हारे लॉग इन क्रेडेंशियल्स मिस हो जाएंगे अगर तुमने एक्टिविटी में ही स्टोर किया होगा तो, क्योंकि वो एक्टिविटी डिस्ट्रॉय हो जाती है, डिस्ट्रॉय होने पे सारा डेटा हमारा लॉस्ट हो गया और वापस से क्रिएट करने पे वो वापस से टॉप से शुरू होता है, तो उस वजह से व्यू मॉडल में बहुत सारी चीज़ें भी स्टोर होती हैं। कमिंग टू अनदर कॉन्सेप्ट जो आज हम लोग थोड़ा लाइट में देखेंगे, काफ़ी मतलब ये कॉन्सेप्ट ऐसे है जो एक्चुअल इंडस्ट्री में यूज होते हैं काफ़ी ज़्यादा, बट आज हम तुम्हें इनका एक बहुत ही सिंपल ओवरव्यू देंगे सो दैट वी कैन मेक आर ऐप एज प्रोफेशनल एज वी कैन। सो देयर इज अ कॉन्सेप्ट ऑफ डिपेंडेंसी इंजेक्शन। सो डिपेंडेंसी इंजेक्शन के लिए मैं तुम्हें एक एग्जाम्पल से बताता हूँ। सो ये एक बहुत ही पॉपुलर स्टैक ओवरफ्लो पे एक क्वेश्चन है कि हाउ विल यू एक्सप्लेन डिपेंडेंसी इंजेक्शन टू अ 5-year-old। कैन यू यूज VS Code फॉर डेवलपिंग एंड पोर्टल। सो ओम आई गेस प्रियांश इसको तो आंसर कर देगा क्या चैट में, मैं ही बोल देता हूँ। सो
वीएस कोड में भी कर सकता है तू, बट तुझे बहुत सारा एसडीकेज, ग्रेडल, वो सब खुद से करना पड़ेगा, और वो एक एक बिगिनर के लिए बहुत ही टफ होता है कि तुझे ग्रेडल पूरा समझना पड़ेगा, बिल्ड कैसे होता है, वो सारी चीज़ें। और एंड्रॉयड स्टूडियो ये एक टूल है जो ये सारी चीज़ें खुद से तुझे करके दे देगा, उसका तुझे टेंशन नहीं लेना कि एंड्रॉयड एसडीके कहाँ से मैं डाउनलोड करूँ, वो सारी चीज़ें। सो एंड्रॉयड स्टूडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, ये जो भी बैकग्राउंड ऑपरेशंस होते हैं जो इंपॉर्टेंट होते हैं बहुत ही ज़्यादा, उसके बिना ऐप चलेगा नहीं, तो उसके लिए हेल्प करते हो। और उसमें बहुत ज़्यादा अच्छी आईडी है वो एंड्रॉयड डेवलपमेंट के लिए भी, क्योंकि उसमें जैसे ही तुम ग्रेडल बिल्ड करते हो वो तुम्हारा सिंक हो जाता है आईडी के साथ, और तुम सारे फंक्शंस का तुम्हें इंटेलिजेंस आ जाता है, तो तुम लोग ज़्यादा फास्ट डेवलपिंग भी कर सकते हो। सो एंड्रॉयड स्टूडियो काफ़ी प्रिफर्ड वे ऑफ डेवलपिंग एंड्रॉयड एप्लीकेशन। वीएस कोड में भी कर सकते हो, बट तुम्हें बहुत ज़्यादा कॉन्फिग्रेशन करना पड़ेगा। ओके ओम, सो कमिंग बैक ऑन डिपेंडेंसी इंजेक्शन, सो जो ये एग्जाम्पल दिया है वो मैं तुम्हें एकदम बेसिक लैंग्वेज में समझा देता हूँ। रैदर सो यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिया है कि एक 5 ईयर ओल्ड को जाके फ्रिज में से कुछ लेने, तो देर आर चांसेस कि वो कुछ तो ऐसी चीज़ें कर दे जिसके वजह से हमारे फ्रिज, जो हमारा मेन पार्ट है हमारे एप्लीकेशन का, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स हो जाए। जैसे यहाँ पर उन्होंने बहुत ही लेमेन टर्म्स में लिखा है कि यू मे लेट द डोर ओपन, या फिर तुमने कुछ गलत डेटा एक्सेस कर लिया। सो मैं तुम्हें एनालॉजी दे रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है कि तुम कोई बैकडोर ओपन कर दो तुम्हारे डेटाबेस में, या फिर तुम कुछ ऐसा डेटा एक्सेस कर लो जो तुम्हें एक्सेस नहीं करना था। अगर कोई पार्ट को सिर्फ लॉग इन रह, और वो अगर किसी का पेमेंट इंफॉर्मेशन एक्सेस कर रहा है, तो दैट शुडंट बी अलाउड। ये सारी चीज़ों के लिए देर हैज टू बी समथिंग कि तुम देर हैज टू बी समथिंग थ्रू विच यू कैन पुट अ फिल्टर, फिल्टर टाइप तुम डाल सकते हो कि तुम्हें सब कुछ चीज़ें एक्सेस देने की ज़रूरत नहीं है। व्हाट यू कैन डू कि तुम सिर्फ हमारे ऐप को बोलो कि यू नीड समथिंग टू ड्रिंक, तो अभी वो ऐप की जिम्मेदारी हो जाएगी कि तुम्हें जो चीज़ें चाहिए वो ला के तुम्हें जहाँ पर चाहिए वहाँ पर सर्व कर देंगे। ये एकदम ही सिंपल बेसिक लेमन टर्म्स में डिपेंडेंसी इंजेक्शन, इसको हम लोग इस एग्जांपल से भी समझ सकते हैं कि क्या है। समझो एक क्लास है कार, सो एक कार में तो इंजन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। सो व्हाट वी हैव डन इज हमने इंजन हमारे कार के अंदर ही डिफाइन कर दिया। तो इसका मतलब क्या है, अभी तुम लोग ने रियल लाइफ देखा होगा कि कैसा होता है, इंजन एक सेपरेट पार्ट होता है और हमारी कार एक सेपरेट पार्ट होती है, और दोनों को असेंबल करके एक कंप्लीट कार बनाई जाती है। समझ लो तुम्हारा इंजन तुम्हारे कार के साथ ही कनेक्टेड होता है, मतलब सारी चीजें तुम्हारे कार के साथ ही कनेक्टेड है, देव वो दोनों दूसरे डिफरेंट एंटिटीज नहीं होते, वो एक साथ ही बिल्ट होते। तो अगर तुम्हें कोई भी छोटी सी भी चीजें टेस्टिंग करनी है, तुम्हारी कार चल रही है क्या नहीं, या तुम्हारी व्हील्स घूम रहे हैं या नहीं, तो तुम्हें तुम्हारा पूरा इंजन कंप्लीट करना ही पड़ेगा, उसके बाद ही तुम लोग उसमें कुछ टेस्टिंग कर सकते हो, या फिर कोई भी तुम्हारा दूसरा फंक्शन तुम लोग टेस्ट कर सकते हो। और एक चीज़ आ जाती है, अगर तुम्हें समझ लो कि सिर्फ इंजन में कुछ चेंजेस करना है, तो क्या हो जाएगा, तुम्हें तुम्हारी कार में भी तुम्हारी कार भी तभी रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी, या फिर तुम्हें कुछ और चीज़ें ऐड करनी है तुम्हारे कार में, तो वो तुम्हारे सारे इंजन पे डिपेंडेंट हो जाएगी, क्योंकि तुम्हारे इंजन और कार डिटैचेबल नहीं है, दोनों एक साथ ही बने हुए हैं। अनदर ड्रॉबैक क्या आ जाता है कि तुम्हारा समझ लो कि कार की रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि उसमें सीटिंग स्पेस होनी चाहिए, एयरबैग्स होने चाहिए, ये सारी चीज़ें, तुम्हारी कार इस पर डिपेंडेंट नहीं होनी चाहिए स्टार्टिंग में ड्यूरिंग डेवलपमेंट फेज की इंजन चल रहा है या नहीं। तो यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट आ जाता है सिंगल रिस्पॉन्सिबिलिटी का। रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब क्या है कि तुम्हारी कार की बस एक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए ड्यूरिंग डेवलपमेंट कि वो सीटिंग स्पेस, एयर बैग्स, ये सारी चीज़ें देखे, और तुम्हारा इंजन का एक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी होना चाहिए कि इट शुड प्रोवाइड पावर टू द कार। अगर तुम दोनों को मिक्स कर दोगे तो तुम्हारी कार या इंजन इंडिपेंडेंट नहीं रहते, वो दोनों डिपेंडेंट तभी के तभी हो जाते। और रियूजेबिलिटी वाला पार्ट भी नहीं आता। समझ लो कि तुम्हारा कोई इंजन है वो तुमने कार के साथ ही बिल्ड कर दिया। नाउ इफ यू वांट टू बिल्ड अनदर इंजन, सो व्हाट यू विल हैव टू डू इज अनदर कार लेके आओ, तो कार के लिए वेट करो पहले, कार बनने के लिए, कार बन जाएगी तो उसमें तुम लोग फिर इंजन भी बनाते रहोगे।
उससे अच्छा तुम लोग क्या कर सकते हो कि तुम लोग डायरेक्टली सॉरी तुम लोग डायरेक्टली कार को एज अ पैरामीटर तुम लोग इंजिन भेजो. एज अ पैरामीटर इंजिन मतलब क्या, जो क्लास कार है उसके ब्रैकेट्स में तुम लोग एक इंजिन वेरिएबल भेज दो जो इंजिन टाइप का होगा. इससे क्या होगा, इट्स लाइक यू हैव अ कार एंड तुम लोग बाहर से एक इंजिन भेज रहे हो. उसको बाहर से इंजिन भेजोगे तो ये जो सारे इसके जो भी इसके ड्रॉबैक्स है वो सारे काउंटर हो जाते हैं उससे. कैसे कि टेस्टेबल नहीं है, टेस्टेबल नहीं है तो वो टेस्टेबल कैसे हो जाएगी, तुम लोग एक नकली इंजन भी डाल सकते हो. ऐसी ऐसी चीज जो इंजन का काम करे पर वो अभी कम्प्लीटली वर्किंग नहीं है तो भी तुम्हारा ऐप चल जाएगा, क्योंकि यू आर सेंडिंग समथिंग दैट इज हैविंग अ टाइप ऑफ इंजन इवन दो इट्स नॉट कम्प्लीटली वर्किंग, बट यू जस्ट वॉन्ट टू टेस्ट द फीचर्स ऑफ द कार रेदर देन टेस्टिंग द इंजिन. तो तुम लोग एक डमी वेरिएबल्स भेज सकते हो टेस्टिंग के लिए. तुम्हारा कोड एक्सटेंसिबल भी हो जाता है कि तुम लोग इसमें अभी जो भी चीजें करनी है तुम्हें कार में नहीं दी वो तुम एज अ पैरामीटर्स भेजते जा सकते हो एंड दैट कैन बी एडेड इजीली रादर देन मेकिंग अ लोकल उसका रेफरेंस पॉइंट बनाने से अच्छा तुम लोग एक बाहर से उसको पॉइंट भेजोगे रेफरेंस कि ये लो ये हमारी इंजिन है ये तुम लोग रख सकते हो. सो इसी को बोलते हैं डिपेंडेंसी इंजेक्शन. सिंपली क्या है कि तुम लोग ऐसी चीज जिसपे हमारे क्लास कार डिपेंडेंट है वो रेदर देन मेकिंग इट इनसाइड द क्लास कार तुम बाहर से उसको एज अ पैरामीटर भेजते हो. समझा ये पॉइंट, समझा डिपेंडेंसी इंजेक्शन. सिंपली जिसपे तुम्हारा क्लास डिपेंडेंट होगा वो तुम बाहर से भेजते हो रेदर देन बिल्डिंग इट इनसाइड योर क्लास. ये पॉइंट समझ रहे क्या, डिपेंडेंसी इंजेक्शन का ये बेसिक डिफरेंस तुम्हें समझना इम्पोर्टेंट है. के ध्रुव को समझ गया और ओम समझा डिपेंडेंसी इंजेक्शन. ओके अंबुजा यस. अरे रिस्पॉन्ड करो तो ही मुझे समझेगा कि तुम्हें समझ रहा है या नहीं. कोई पॉइंट अगर एक्सप्लेन करना होगा वापस से. ओके नाइस. ओके ओके सो डिपेंडेंसी इंजेक्शन तक तो समझ गए. ये दोनों कॉन्सेप्ट समझ गया तो फिर अभी हम लोग हमारे बैकएंड पे वर्क करना शुरू कर सकते हैं. तुम क्या कर सकते हो, तुम्हें अगर एंड्रॉयड स्टूडियो तुमने इंस्टॉल कर लिया है सो यू कैन ओपन योर एंड्रॉयड स्टूडियो और वहाँ पर तुम लोग टॉप राइट में तुम्हारा एक न्यू प्रोजेक्ट ऐसे आएगा. तुम उस न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करोगे तो तुम्हारा ऐसा एक इंटरफेस खुल जाएगा और ऐसे इंटरफेस खुलने पे तुम्हें एक एम्प्टी कंपोज एक्टिविटी सिलेक्ट करना है, एम्प्टी कंपोज एक्टिविटी. और फिर तुम लोग नेक्स्ट कर सकते हो. तुम्हें जो भी तुम्हारा इसका नाम देना है वो तुम दे सकते हो. मैं DDSC लॉगिन ऐसे नाम देता हूँ. जो भी तुम्हें नाम देना है तुम लोग दे सकते हो. और com.example ही रहने दो, बाकी सारी चीजें सेम. सी लैंग्वेज मतलब अभी तो कोई यूज नहीं करता सी लैंग्वेज. मुझे इतना आइडिया है भी नहीं कि तुम लोग एक कंप्लीट एप्लीकेशन मोबाइल एप्लीकेशन तो मतलब सी से लिख सकते हो या नहीं, बट अगर हो भी सकता था तो बहुत पुरानी बात है. अभी अभी मतलब ये देख लो हम लोग एक एंड्रॉयड प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो हमें एंड्रॉयड स्टूडियो अलाउ भी नहीं करता कोई दूसरी लैंग्वेज सिलेक्ट करने की. वी कैन ओनली मेक इट इन कॉटलिन. सो आई डोंट थिंक सो अभी कोई सी लैंग्वेज से बनाते. सो इतना पार्ट हो गया, सीधा फिनिश कर दो यहाँ पर. और एक तुम्हारा एक ऐसा नया टेम्पलेट बनना शुरू हो जाएगा ऐसा कुछ. सो ओम कैसा होता है, जावा पुराना था मतलब जावा वॉज यूज टू मेक मतलब जब से एंड्रॉयड डेवलपमेंट शुरू हुआ है तब से तो तब से जावा में ही बनता था. पर 2018 में कॉटलिन वॉज मेड द ऑफिशियल लैंग्वेज और उसके बाद से सब लोग कॉटलिन में लिखते. यू कैन राइट इन जावा एज वेल बट एंड्रॉयड स्टूडियो और तुम्हारा डायरेक्टली वो जावा कोड को कॉटलिन में भी कन्वर्ट कर सकते हो. सो अभी तो कोई जावा से नहीं लिखता. अगर तुझे एंड्रॉयड एप्लीकेशन लिखना है सो कॉटलिन इज द मोस्ट प्रिफर्ड वे. पाइथन से भी नहीं लिखते एप्लीकेशंस, मोबाइल एप्लीकेशंस तो एटलीस्ट आई डोंट थिंक सो. पाइथन वेब के लिए ज़्यादा यूजफुल है, एंड्रॉयड में तो उसका कुछ सपोर्ट है नहीं मुझे. तो आई होप तुम लोग ने सबने एक नया प्रोजेक्ट बना लिया होगा. बना लिया होगा तो चैट में यस कुछ डाल दो.
और बना लिया है सबने एक न्यू प्रोजेक्ट एंड्रॉइड स्टूडियो में। ओके अंबुजा कुछ बेसिक चीजें बता देता हूँ। ये एक एंड्रॉइड व्यू से व्यू पॉइंट है तुम्हारा फाइल स्ट्रक्चर का। वी वुड मूव ऑन टू द प्रोजेक्ट व्यू। यहाँ पर तुम्हें वो सारी चीजें दिख जाएंगी जो ग्रेडल के लिए इम्पोर्टेंट है, विच बिल्ड्स योर ऐप। जब भी तुम लोग यहाँ पर इस ग्रीन आइकन पे क्लिक करोगे, सो इस ग्रीन आइकन पे तुम क्लिक कर सकते हो और वहाँ पर जो भी चीजें होनी चाहिए वो सारी हो जाएंगी ये ग्रेडल बिडल देख के। तुम्हें जिस फोल्डर पे मेन फोकस करना है वो तुम्हारा होगा मेन, और इस मेन के अंदर तुम्हारा मेन एक्टिविटी डॉट केटी। अभी हम लोग यूआई में बाद में फोकस करेंगे, फर्स्ट सेक्शन में हम लोग इसका बैकएंड बिल्ड कर लेंगे जो भी तुम्हारे ऐप के लिए बैकएंड नेसेसरी है। सो बैकएंड में क्या नेसेसरी होता है, एक तो हमारा डेटाबेस होता है और फिर हमारा वो मॉडल है जो उसके साथ इंटरेक्ट करेगा। अभी के लिए हम लोग डेटाबेस जितने ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी में नहीं जा रहे। व्हाट वी विल डू इज दैट हम लोग एक नकली डेटाबेस बना लेंगे। नकली डेटाबेस का मतलब क्या होता है, डेटाबेस का मतलब है कि वी शुड बी हैविंग सम डेटा। सो हम लोग क्या कर लेंगे, एक डेटा रिपोजिटरी बना लेते हैं। हमारे जैसे तुम्हारे यहाँ पर पैकेज का नाम होगा कॉम डॉट एग्जाम्पल डॉट, तुमने जो भी ऐप का नाम रखा होगा वो, उस पर राइट क्लिक करो, न्यू में जाओ और यहाँ पर एक पैकेज है, ये पैकेज, उस पर क्लिक करो और उसका तुम नाम दे दो डेटा, इंटर। तो तुम्हारा ये डेटा पैकेज बन जाएगा। इस डेटा के अंदर हम लोग एक न्यू कॉटलिन फाइल बना लेते हैं। पहले तो एक क्लास बना लेते हैं कॉटलिन का, जिसका नाम हम लोग स्टूडेंट रखते हैं, क्योंकि हम एक स्टूडेंट लॉगिन एंड डेटा रजिस्टर पेज बनाने वाले। तो हमें एक ऑब्जेक्ट तो होना पाइए, होना चाहिए हमारे पास, कि मतलब जिसमें हम लोग कुछ एट्रीब्यूट्स बता पाए क्लास स्टूडेंट के, मतलब स्टूडेंट के पास क्या क्या होना चाहिए। सो लेट्स टेक एक यूजर नेम होना चाहिए हमारे स्टूडेंट के पास, स्ट्रिंग नाम का, और एक होना चाहिए एक वैल पासवर्ड। तो जिसमें होना चाहिए वो भी एक स्ट्रिंग का, फॉर्म का। तो अभी ये तो मतलब मैंने स्टूडेंट्स कर दिया पर इन्हें इनिशियलाइज नहीं किया। सो जो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था डेटा क्लास का, कि हम लोग डेटा क्लास में सिर्फ डेटा स्टोर करेंगे, सो दैट वी डोंट हैव टू इनिशियलाइज आर डेटा, वो हम लोग इधर यूज करेंगे। ओके सो ये इधर क्यों नहीं ले रहा, बिकॉज वी हैवन सेट आर ग्रेडल। तो एक बार हमें हमारी ग्रेडल भी ठीक कर लेनी है, क्योंकि हमें डिपेंडेंसीज लगेंगे। सो व्हाट इज डिपेंडेंसीज इज दैट वो कुछ कोड होता है जो हमें लिखना नहीं है, वो ऑलरेडी लिखा हुआ है, हम लोग जस्ट उसको इंपोर्ट करके उसके फंक्शंस डायरेक्टली हमारे ऐप में यूज कर सकते हैं। सो कुछ कुछ डिपेंडेंसीज है वो अभी मैं तुम लोग को खुद से ही दे देता हूँ, चैट में डाल दूंगा। वो सारी तुम्हें अपने इस ग्रेडल फाइल में पेस्ट कर देनी है। ये ले लो, ये तो कुछ पार्ट है पहले वाला और एक कॉटलिन एक्सटेंशन। ओके इतना ही पार्ट तुम लोग डाल लोगे तो भी चल जाएगा, एंड कुछ कंपोज डिपेंडेंसीज भी है, ये भी ले लो। ये सारा पार्ट तुम्हें तुम्हारी इस डिपेंडेंसीज लिस्ट में डालना है।
फिर यहाँ पर सिंक ना पे क्लिक कर देना, जो भी मैंने चैट में डिपेंडेंसीज भेजी है उतनी डाल लो। सॉरी, यहाँ पर तुम्हें ऊपर प्लगइन्स भी डालने पड़ेंगे, और ये ऊपर ये जो पार्ट है प्लगइन्स का उसमें तुम ऐड कर दो, जो मैंने अभी भेजा आईडी कॉटलिन कैप्ट और आईडी डैगर डॉट हिल डॉट एंड्रॉयड प्लगइन, ये दोनों चीज़ें तुम इस ऊपर वाले प्लगइन्स पार्ट में ऐड कर दो, और बाकी की सारी चीज़ें डिपेंडेंसीज में, और फिर ट्राई अगेन करना। अभी यहाँ पर भी तुम्हें ग्रेडल में डालनी पड़ेंगी चीजें, एक मिनट, जस्ट एक मिनट, सॉरी फॉर दिस। और एक ये वाला पार्ट भी तुम्हें दूसरे ग्रेडल फाइल में डालना होगा, और इसको भी सिंक करना होगा। ये कुछ डिपेंडेंसीज है, ये भी मैं पार्ट चैट में डाल देता हूँ। ये जो कमेंट किया हुआ पार्ट है वो नहीं डालोगे, नोट वाला वो चलेगा, उसके ऊपर का डालना है पार्ट। सो दो टाइप की ग्रेडल फाइल्स है, जो मैंने अभी लेटेस्ट डाला है वो तुम्हें प्रोजेक्ट लेवल फाइल में डालना है, तुम्हारे बिल्ड ग्रेडल ब्रैकेट में प्रोजेक्ट होगा उसमें ईएक्सटी, उसके अंडर डालना है तुम्हें ये रिपोजिटरीज और डिपेंडेंसीज। और फिर तुम्हारा जो मॉड्यूल लेवल बिल्ड ग्रेडल है उसमें जो मैंने पहले तुम्हें डिपेंडेंसीज दी थी और जो तुम्हें मैंने प्लगइन्स दिए थे वो दोनों डालना। इतना समझ गया पॉइंट कहाँ पर क्या डालना है? हाँ, सेकेंड प्रोजेक्ट ग्रेडल एंड फर्स्ट मॉड्यूल ग्रेडल, ये जो बिल्ड डॉट ग्रेडल मॉड्यूल फॉर्म में है उसमें डालना तुम्हें, जो मैंने पहले भेजा था वो। एक बार वापस बताता हूँ मैं, जो तुम्हारा मॉड्यूल लेवल फाइल है उसमें तुम्हें प्लगइन्स पार्ट में दो प्लगइन्स डालने, और डिपेंडेंसीज पार्ट में ये सारी डिपेंडेंसीज है जो मैंने चैट में भेजी थी, वापस भेज देता हूँ इसको। ये तुम्हें सब करना है मॉड्यूल लेवल ग्रेडल फाइल में। ओके, कोर रूटीन्स है और फिर ये वाला पार्ट, ये सारा पार्ट तुम्हें तुम्हारी डिपेंडेंसीज में डालना है। पहले दो लाइन प्लगइन्स में और फिर प्रोजेक्ट लेवल में तुम्हें डालना है रिपोजिटरीज और डिपेंडेंसीज। तो मैंने राउंड ब्रैकेट्स की जगह ये कुछ ब्रैकेट्स डाल दिए, सॉरी फॉर दैट। डिपेंडेंसीज
डिपेंडेंसीज वाला पार्ट समझ गया होगा तो एक बार यस डाल दो चैट में, नहीं तो आगे भी तुम्हें प्रॉब्लम्स आती रहेंगी उससे। डिपेंडेंसीज वाला पार्ट समझ गया कहां पर क्या डालना है, समझ गया क्या? ओम को समझ गया। हाँ तो तुम्हें ये प्लगइन भी डालना है अंबुजा, ये जो प्लगइन था जो हमने यहाँ पर डाला था, ये दोनों लाइंस तुम्हें जो तुम्हारा प्रोजेक्ट लेवल ग्रेडल है, सॉरी प्रोजेक्ट लेवल नहीं मॉड्यूल लेवल जो ग्रेडल है तुम्हारा उसमें तुम्हें डालना है। हाँ तो सुबह में देख दो दो ग्रेडल फाइल है, दो ग्रेडल फाइल है, एक तो ग्रेडल फाइल है मॉड्यूल लेवल और एक है प्रोजेक्ट लेवल। जो मॉड्यूल लेवल फाइल है उसके अंदर तुम्हें वो सारी चीज़ें डालनी है जो मैंने लेटेस्ट भेजी है, जिसमें \ कंपोज डिपेंडेंसीज है, वो सारा पार्ट डालना है। ये कहाँ पर जाएगा? कंपोज लेवल, ये सारा डिपेंडेंसीज वाले पार्ट में जाएगा। यहाँ पर तुम्हें ये सब कुछ पेस्ट करना है, रूम वाला भूल जाओ उसकी तुम्हें कोई ज़रूरत है नहीं, ये वाला पूरा पार्ट तुम्हें डालना है। और इसी फाइल में जो ऊपर प्लगइन्स वाला पार्ट है उसके अंदर तुम्हें वो दोनों चीज़ें डालनी है जो मैंने अभी भेजी थी, ID कॉटलिन कैप्ट और ID dagger.hilt.android.plugin, ये दोनों चीज़ें। इतना समझ गया? हाँ नूर, विल सी अबाउट वेयर टू अपलोड द सेशंस, मोस्टली यूट्यूब पे ही करेंगे। इतना समझ गया अंबुजा? ये डाल दिया, नहीं नहीं दूसरे वाले ग्रेडल फाइल में तुम्हें डालना है ये वाला पार्ट, रिपोजिटरीज और ये डिपेंडेंसीज, वहां पर तुम्हें वो प्लगइन्स वाला पार्ट नहीं डालना है। ये वाली चीजें तुम्हें डालनी है प्रोजेक्ट लेवल ग्रेडल फाइल में। ओके तो फिर यहाँ से तुम लोग सिंक कर लो, और जब भी वो सिंक हो रहा होगा तब तक तुम लोग की स्टूडेंट क्लास बना लो, जो हमारा एक टाइप ऑफ ये होगा, क्या बोलते हैं, क्लास होगा जिसमें तुम लोग का स्ट्रक्चर होगा कि एक स्टूडेंट का डेटा कैसे दिखेगा। यहाँ तक कर लिया क्या? स्टूडेंट का क्लास बनाने तक कर लिया सबने? स्टूडेंट का क्लास बना लिया क्या? यस नो? धार्मिक पटेल, आई गेस इतना कर लिया होगा अभी स्टूडेंट वाला पार्ट। अभी आगे बढ़ते सो अभी तो हमने बस एक स्कीमा टाइप बना लिया स्टूडेंट का क्या होना चाहिए, उसके बाद हमें कोई तरीका भी बनाना होगा जिससे हम लोग एक्सेस कर पाएंगे कि ये जो इसमें जो डेटा है वो हम लोग को कैसे एक्सेस करना और क्या करना है। ये तो बस एक स्कीमा टाइप था, अभी हमें एक डेटा सोर्स भी बना लेना चाहिए। सो ये तो हमने स्कीमा बना लिया, एक अभी हम लोग डेटा सोर्स बना लेते हैं, उसका नाम भी वही रखते हैं डेटा सोर्स। ये जस्ट एक सिंपल फाइल होगा कॉटलिन का, इसमें क्या अभी के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक बस लिस्ट स्टोर करते जो भी हमारे स्टूडेंट्स हो गए उनका। सो लिस्ट बना लो, लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स, जो एक म्यूटेबल टाइप का लिस्ट होगा। सो म्यूटेबल हमने फर्स्ट डे पे बताया था, मतलब म्यूटेबल का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा लिस्ट जिसमें हम लोग जो भी
चीजें हमें ऐड करनी है या फिर रिमूव करनी है वो कर सकते हैं। अगर एक नॉर्मल ट्रेडिशनल लिस्ट जो होता है उसमें हम लोग बहुत सारी चीजें नहीं कर सकते, पर एक म्यूटेबल लिस्ट में हम लोग सारा ऐड कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, वो सारी चीजें होती है म्यूटेबल लिस्ट में। सो अभी के लिए हम लोग ऐसी लिस्ट बना लेते हैं, कुछ तो सौरभ पासवर्ड भी और है, किसी को कॉपी करते हैं और बनाते हैं। ये बस हम लोग एक डमी डेटा पॉपुलेट कर रहे हैं, हम लोग न्यू यूजर्स भी ऐड करके देखेंगे। लेट्स से ओम और ओम 1 2 ये कुछ डमी डेटा। सो अभी तक हमने क्या कर लिया, एक स्कीमा टाइप डिफाइन कर लिया हमने स्टूडेंट का, स्टूडेंट क्लास में थ्रू, जिसमें सिर्फ दो ही चीजें हम लोग स्टोर करेंगे, एक यूजर नेम होगा और एक पासवर्ड होगा। और एक हमने एक डेटा सोर्स बना लिया है, काइंड ऑफ डेटाबेस टाइप, इसमें हमने एक लिस्ट स्टोर कर ली है स्टूडेंट्स की, जो एक म्यूटेबल लिस्ट है, सो दैट वी कैन ऐड न्यू स्टूडेंट्स एज वेल एज रिमूव। और उसमें हमने कुछ तो अभी के लिए डमी डेटा स्टोर कर लिए। इतना पार्ट हो गया क्या सबका, जो भी कोड अलॉन्ग कर रहे हैं उनका तो हो गया क्या इतना पार्ट? एक बार बता दो कोड अलॉन्ग कितने लोग कर रहे हैं, एक मैं पोल बना देता हूँ कोड, नहीं तो चैट में लिख दो कितने लोग कोड अलॉन्ग कर रहे हैं, फिर वो आइडिया हो जाएगा, तो फिर नहीं तो मैं सिर्फ कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर दूंगा। यस नो, यहाँ तक कितने लोगों का हो गया, यहाँ तक का पार्ट किसी का भी नहीं हुआ क्या अभी तक? यहाँ तक समझ तो गया क्या होना, तो मतलब तुम लोग बाद में भी हम लोग तुम्हारे साथ कोड शेयर कर देंगे। पार्ट समझ गया क्या, यहाँ तक हमने क्या कर लिया, कि ध्रुव को समझ गए और अंबुजा शुभम साइल क्या हुआ, ओके तो यहाँ तक का पार्ट समझ गया। सो अभी ये तो हमारा हो गया डेटाबेस टाइप पार्ट, जहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, एक सिंपल डेटाबेस बना रहे हैं। अभी एक चीज करते, हमारे हम लोग इवेंट्स बनाते जो भी हमें करने हैं। सो जो हम लोग मॉडल वाली बातें कर रहे थे कि एक मॉडल होगा जिससे हम लोग कुछ चीजें कर सकेंगे इवेंट्स, तो अभी हम लोग एक इवेंट बना लेते हैं जिससे हम लोग क्या कर पाएंगे, हम लोग हमारी चीजें इंटरेक्ट कर पाएंगे हम लोग हमारे स्टूडेंट डेटाबेस के साथ। उसके लिए एक नया पैकेज बनाते हैं, जो हमारा com.example.com जो भी तुम्हारा ऐप का लॉगिन जो भी नाम है उसमें न्यू में जाके वापस से एक पैकेज बना लो डोमेन नाम का। और अभी ये जो हम लोग फॉलो कर रहे हैं यही है MVVM आर्किटेक्चर, कि हम लोग सेपरेट कर लेते हैं हमारे बिजनेस लॉजिक, हमारा जो भी एक्चुअल डेटाबेस है और हमारे जो भी यूआई दिखने वाले हैं वो सारे। तो अभी इस डोमेन में हम लोग एक नया इवेंट फाइल जावा क्लास में हम लोग एक हमारा इवेंट्स नाम से बना लेते हैं, जिसमें हम लोग स्टोर कर सकते हैं क्या क्या हमारे मेजर एक्शंस होने वाले। अभी के लिए एक हमारा लॉगिन एक्शन होगा, इसमें हम लोग एक वैल स्टूडेंट पास करेंगे, हमारा एक स्टूडेंट टाइप का होगा। ये स्टूडेंट आएगा कहाँ से, तो ये देखो तुम लोग अगर डायरेक्ट डबल क्लिक करोगे तो तुम्हारा अपने आप ही ये इंपोर्ट आ जाएगा। ये इंपोर्ट कहाँ से हो रहा है, ये हमारे डेटा फोल्डर में से ये स्टूडेंट क्लास इंपोर्ट हो रहा है। और ये एक हम लोग इवेंट, सो आई गेस मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ने ये सील्ड क्लास वाला पार्ट देखा होगा, तो ये एक सील्ड क्लास होगा हमारा। student.kt फाइल का कोड मतलब
मैं ही कोड देता हूँ, मेरे को तो कंफ्यूज हो जाएगा वापस से। ये डेटा क्लास है जो तुम्हारा स्टूडेंट का होगा, और फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, जो हमारे डोमेन पार्ट में आ जाएंगे और इवेंट्स है हमारे, तो एक सील्ड क्लास होगा। सील्ड क्लास क्या होता है कि रेदर देन स्टोरिंग कॉन्स्टेंट्स, हम यहाँ पर कुछ उनका लॉजिक भी ये करते हैं। बफ्ड क्लास, जैसे एक हमने मीम दिखाया था कि ये एक बफ्ड क्लास ऑफ इनम क्लास है, ये भी एक रजिस्टर में भी हम लोग एक स्टूडेंट पास करेंगे जो स्टूडेंट फॉर्म का होगा हमारा, ये भी एक हमारा इवेंट्स टाइप का ही ऑब्जेक्ट हो। और यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट, अभी तुम्हें एक डाउट आ सकता है कि हमने बाकी सबको क्लासेस बनाए, इसको ऑब्जेक्ट क्यों बनाए। सो क्लास हम लोग कभी बनाते हैं जब भी हमें कुछ तो डेटा उसमें पास करना होता है, या फिर कुछ तो हमने हमें उसका कंस्ट्रक्टर कॉल करना है, कंस्ट्रक्टर कॉल करके हमें कुछ डेटा इनिशियलाइज करना है। और जब भी लॉग आउट होगा, लॉग आउट में हम लोग कुछ भी डेटा नहीं भेजेंगे। लेट से अगर मैं ट्राई भी करूँ इसको एक क्लास बनाने का, और हम लोग इसको एक एम्प्टी पार्ट दे दें, सिंस वी आर नॉट गोइंग टू पास एनीथिंग, इट विल टेल अस कि सील्ड सब क्लास हैज नो स्टेट एंड नो ओवरराइड एंड इक्वल्स। सो वो बता रहा है कि तुम्हें क्लास नहीं यूज करना चाहिए, सिंस यहाँ पर कोई भी स्टेट या फिर तुम लोग किसी भी चीज़ को ओवरराइड नहीं कर रहे हो जो क्लासिक फंक्शन इम्प्लीमेंटेड होते। सो देखो तुम्हें ये खुद से ही ये तुम्हें एक पार्ट बता रहा है कि यू कैन कन्वर्ट दिस सील्ड क्लास टू एन ऑब्जेक्ट। सो ये बेटर इम्प्लीमेंटेशन है ऑफ द लॉग आउट फंक्शन दैट वी आर गोइंग टू यूज। अभी हमने लॉग इन और रजिस्टर बना तो लिया, पर इन क्लास का भी तो हमें कहीं पर तो डेफिनेशन देना पड़ेगा। सो अभी जो हम लोग एक वे ऑफ इंटरेक्टिंग विद आर डेटाबेस बनाना है वो पार्ट बना लेते हैं। वो क्या होगा, वो होगा एक रेपोजिटरी फॉर्म में जाना। सो रेपोजिटरी क्या होता है, रेपोजिटरी में एक क्लास ही होता है, वो भी उसमें कुछ फंक्शंस होते हैं जिससे हम इंटरेक्ट करते हैं हमारे डेटाबेस के साथ, टू स्टोर डेटा या फिर रिट्रीव डेटा या फिर वैसी सारी चीज़ें करने के लिए। अभी के लिए हम लोग एक रिपोजिटरी बना लेते हैं, लॉगिन रिपोजिटरी। तो लॉगिन रिपोजिटरी में क्या होगा, तुम लोग दो सिंपल फंक्शंस क्या हो सकते हैं सोचो, रजिस्ट्रेशन एंड लॉगिन में। एक तो हो सकता है रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन का सिंपल मतलब क्या हुआ, हम लोग एक यूजर का डेटा लेते हैं और उसे हमारे डेटाबेस में स्टोर करते हैं। तो सिंस आर डेटाबेस इज एन लिस्ट, सो वी हैव टू स्टोर दैट स्टूडेंट्स डेटा इन टू आर लिस्ट, तो उसका एक फंक्शन बना लेते हैं, फंक्शन रजिस्टर। इसमें हम लोग पास क्या करेंगे, एक स्टूडेंट पास करेंगे, डेटा टाइप स्टूडेंट, अपने आप ही वो इंपोर्ट कर लेगा। फिर इसके बॉडी में तुम लोग लिखोगे जो हमारा लिस्ट था, लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स, तो अभी तो तुम्हें इसमें तो दिख नहीं रहा होगा, पर वो एक म्यूटेबल लिस्ट है जो हमें इम्पोर्ट करना है, तो वो भी इम्पोर्ट हो गया डेटा डॉट लिस्ट से, लिस्ट ऑफ इवेंट्स और लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स, और उसमें हम लोग ऐड कर देंगे जो हमारा स्टूडेंट है वो। ये हो गया हमारा एक सिंपल रजिस्ट्रेशन फंक्शन। क्या करेंगे, डेटा यूजर का स्टूडेंट का डेटा लेंगे और उसको सिंपली हमारे लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स में ऐड कर देंगे। नेक्स्ट पार्ट आता है हमारा एक वैलिडेट स्टूडेंट बनाने का। वैलिडेट स्टूडेंट का क्या मतलब होगा, ये जस्ट एक दूसरा वे है ऑफ लॉग इन इनका। लॉग इन में क्या करते हैं हम लोग, बैकएंड में क्या होता है, हम लोग बस टेस्ट करते हैं कि ये जो क्रेडेंशियल्स और जो यूजर नेम इसने दिया है वो हमारे डेटाबेस में ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है या नहीं। अगर करता होगा इसका मतलब वो एक वैलिड यूजर है और उसके हमें लॉग इन कर देंगे। अगर वो नहीं करता तो फिर हम लोग सिंपली बोल देंगे कि यूजर डज नॉट एग्जिस्ट। अभी ये करने का हमारे डेटाबेस जो हमारी लिस्ट है उसके साथ करने का बेसिक तरीका क्या है, हम लोग एक कंटेंट्स फंक्शन यूज कर सकते हैं। सो इसमें हमें जो भी एक स्टूडेंट पास ऑन होगा हम स्टूडेंट को लेंगे और हम रिटर्न कर देंगे कि हमारा जो लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स है उसमें जो ये हमें स्टूडेंट भेजा है वो कंटेंट्स है कि नहीं, मतलब उसमें वो एग्जिस्ट करता है या नहीं। अगर करता है तो फिर हम लोग रिटर्न कर देंगे जो भी इसका आंसर आएगा वो, पर अभी ये हमें एक एरर दे रहे हैं। सो यहाँ पर क्या बोल रहा है वो, चेंज रिटर्न टाइप। ओके सो हमें कंटेंट्स फंक्शन के बारे में थोड़ा समझना होगा। कंटेंट्स फंक्शन क्या है,
यह एक बूलियन फंक्शन है। बूलियन फंक्शन का मतलब क्या है, ये आइदर ट्रू या फॉल्स रिटर्न करेगा। सो हमें इस फंक्शन का रिटर्न टाइप भी बुलियन दे देना चाहिए। वाई? बिकॉज ये जो रिटर्न करने वाला है ये अल्टीमेटली बुलियन ही होगा। जो भी हम इसमें स्टूडेंट पास करेंगे अगर वो एग्जिस्ट करता है तो क्या हो जाएगा, ये स्टूडेंट कंटेंस होगा। कंटेंस होगा तो ये ट्रू ट्रू रिटर्न करेगा और वो ट्रू रिटर्न करके हमें यूआई में मिल जाएगा कि हाँ ये यूजर असली में एग्जिस्ट करता है। तो हम उसे नेक्स्ट स्क्रीन दिखा देंगे जो एक लॉग्ड इन यूजर को दिखानी चाहिए। और ये एक रजिस्टर फंक्शन है, इसमें क्या कर रहे हैं, सिंपली जो भी स्टूडेंट आएगा उसका हम लोग डेटा हमारे लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स में ऐड कर लेंगे। इतना पार्ट समझ गया कि रजिस्टर और लॉगिन फंक्शन कैसे वर्क करेगा और क्या करेगा। ओके ध्रुव अंबुजा नाइस, इतना पार्ट समझ गया। कोई भी डाउट हो, कोई भी छोटे से छोटा डाउट हो अभी पूछ लो, क्योंकि ये तुम्हारा बैकएंड है, इसके ऊपर ही तुम्हारा फ्रंट एंड वर्क करना ये होगा। ओके नाइस, ओम डन विद दिस, नाइस। ओके सो वो लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स में कुछ नहीं होगा स्टार्टिंग में तो भी चलेगा, नहीं तो तुम खुद से भी कुछ ऐड कर सकते हो, उसका कुछ इतना पार्ट होगा नहीं, वो तुम बाद में भी कर सकते हो। सो ये तो हो गया हमारा इवेंट्स, और ये तो हमारा हो गया लॉग इन रिपोजिटरी, जो फंक्शंस होंगे जो हम यूज करेंगे अपने इसमें। अभी हम पार्ट आते हैं जो हमने कॉन्सेप्ट सीखा था व्यू मॉडल का, और ये व्यू मॉडल ही वो पार्ट होगा जिसमें हम हमारा बिजनेस लॉजिक टाइप कुछ चीजें लिखेंगे कि मतलब कभी लॉग इन कराना है कभी लॉग इन नहीं कराना है। सो मैंने जो तुम्हें एक पार्ट समझाया था कि समझ लो कि कोई यूजर लॉग इन करता है और उसने समझ लो फोन सिंपली पोर्ट्रेट मोड से लैंडस्केप मोड में कर दिया, तो सिंस एक्टिविटी डिस्ट्रॉय होकर वापस क्रिएट होगी, और अगर हमने उसी एक्टिविटी में स्टोर करके रखा है कि यूजर लॉग्ड इन है या नहीं, तो वो इन्फॉर्मेशन हमारा लूज हो जाएगा। तो यहाँ से एक तो चीज समझ रही है कि हमें हमारे व्यू मॉडल में स्टोर करके रखना होगा कि बंदा लॉग्ड इन है या नहीं। अब बंदा लॉग्ड इन है या नहीं ये तो हम व्यू मॉडल में स्टोर कर लेंगे। और एक चीज किसी को न समझ आ रही है क्या कि जो भी बेसिक ऑपरेशन होती है उसमें से एक लॉग आउट भी ऐसी चीज होती है जो हमें स्टोर करके रखनी चाहिए व्यू मॉडल में। बिकॉज समझ लो कि कोई बंदा लॉग आउट कर चुका है पर वो हमारी एक्टिविटी में स्टार्टिंग में लॉग्ड इन था, मतलब हमारी एक्टिविटी में स्टार्टिंग लॉग्ड इन आता है यूजर, फिर उसने लॉगआउट बटन पे क्लिक किया और वो अभी वो लॉग्ड आउट हो चुका है। पर अगर समझ लो उसने वापस से एक्टिविटी डिस्ट्रॉय करके ऑन क्रिएट किया तो वापस से वो लॉग्ड इन ही दिखाएगा। तो लॉगआउट भी एक ऐसे फीचर है जो हमें हमारे व्यू मॉडल में स्टोर करके रखना चाहिए, सो दैट वी ऑलवेज नो वॉट इज द करंट स्टेट ऑफ द यूजर, वो लॉग्ड इन है या लॉग्ड आउट है। सो एक व्यू मॉडल का भी फाइल बना लेते। सो वापस से डोमेन के अंदर ही एक न्यू कॉटलिन क्लास फाइल बना लो जिसका नाम क्या होगा, लॉग इन व्यू मॉडल। तो ये लॉग इन व्यू मॉडल हमने बना लिया। अभी सिंस ये व्यू मॉडल है और व्यू मॉडल एक डिपेंडेंसी है तो हमें दिखाना पड़ेगा कि ये व्यू मॉडल को इनहेरिट करते हैं। तो लॉग इन व्यू मॉडल एक व्यू मॉडल टाइप का क्लास होगा अभी, जिसके अंदर हम दो वेरिएबल्स बना लेते हैं स्टार्ट में। तो हमारा एक सक्सेसफुल लॉगिन और ये एक म्यूटेबल होगा। म्यूटेबल का मतलब क्या होता है, हम लोग इसको एक स्टेट के वाइज होगा कि जैसे ही अगर इसमें कुछ चेंजेस आ गए तो हमारे यूआई में भी कुछ चेंजेस आने चाहिए, तो इसलिए हम लोग इसको एक म्यूटेबल स्टेट बना लेंगे। स्टार्टिंग में तो बंदा लॉग इन नहीं होगा तो फॉल्स रखेंगे। इतना हो गया। ओके म्यूटेबल स्टेट इम्पोर्टेंट नहीं था तो सो ये जो फंक्शंस तुम्हें ऊपर दिख रहे हैं ये गेट और सेट फंक्शंस है इस म्यूटेबल स्टेट के लिए। सो म्यूटेबल स्टेट के साथ इंटरेक्ट करते हुए हम गेट और सेट फंक्शंस का यूज करते हैं। पर अभी एक चीज समझ लो कि अगर मैंने ये जो गेट और सेट फंक्शंस है इनको मैंने पब्लिक रख दिया तो क्या हो सकता है, कोई दूसरे एक्टिविटी में कोई कोड में चेंज कर दे और वहां पर वो क्या करते हैं मेरा लॉग इन हमेशा के लिए सेट कर दे, तो क्या होगा, इवन इफ सॉरी इवन इफ यहाँ से बंदे ने लॉग इन नहीं किया क्रेडेंशियल डाल के, पर उस एक्टिविटी में कोई सक्सेसफुल लॉग इन सेट कर देगा मेरा ट्रू करके,
तो मेरा पूरे ऐप में लॉग्ड इन ट्रू हो जाएगा। तो इसलिए ये एक पॉइंट याद रखना कि प्राइवेट कर लेना, जो भी तुम्हारा सेट फंक्शन होगा इस म्यूटेबल स्टेट के लिए उसे प्राइवेट कर लेना, सो दैट इट कैनॉट बी सेट, सो दैट इट्स वैल्यू कैनॉट बी सेट आउटसाइड ऑफ दिस एक्टिविटी। और सेम हम लोग कर लेते हैं एग्जैक्ट सेम लॉग आउट के लिए, चाहे तो ये कॉपी पेस्ट कर लो। अभी सक्सेसफुल लॉग इन था, वैसे लॉग आउट कर लेते हैं। ये भी सेम म्यूटेबल स्टेट होगा और स्टार्टिंग में लॉग्ड आउट फॉल्स होगा। इसमें भी हमने इसका अभी जो सेट फंक्शन है वो हमने प्राइवेट कर दिया है। सो ये तो हो गया हमारे कुछ बेसिक टर्म्स जो हमारे लॉग इन व्यू मॉडल में हमें डिफाइन करने थे। अभी ये चेंज कभी हो गया वो भी तो हमें देखना ही पड़ेगा ना। सो एक फंक्शन बनाते हैं जो हैंडल करेगा जो भी हमें स्टूडेंट पास हो रहा है वो, तो एक हैंडल इनपुट नाम से एक फंक्शन बना लेते। ये फंक्शन क्या करेगा, हमें एक इवेंट पास होगा। इवेंट हमने कहाँ पर डिफाइन किया है, इस फाइल में इवेंट्स, लॉग इन लॉग आउट या फिर रजिस्टर। तो ये इवेंट हम लोग पास करेंगे हमारे व्यू मॉडल में हैंडल इनपुट फंक्शन को, और यहाँ पर बता देते इसको कि ये भाई ये इवेंट टाइप का होगा जो तू फंक्शन मॉडल लिख रहे। तो ये क्या है, ये हमारा एक हैंडल इनपुट फंक्शन है जो एक इवेंट टाइप का होगा। अभी तुम बोलोगे कि इसको क्यों नहीं इंपोर्ट किया और यहाँ पर बाकी की चीज़ों को क्यों इंपोर्ट किया। सो सिंस एक सेम पैकेज इंटरनल पैकेज में है, सो इनका यहाँ पर मैं जो भी लिखूंगा इसका पूरा एक्सेस इस पैकेज में हर एक फाइल को होगा। इसलिए यहाँ पर भी मुझे कुछ इंपोर्ट नहीं करना पड़ा, यहाँ पर मुझे स्टूडेंट क्यों इंपोर्ट करना पड़ा, क्योंकि वो दूसरे डेटा सब पैकेज से आ रहा है। इसलिए तो अभी ये लॉग इन व्यू मॉडल में हम हैंडल करते हैं फंक्शंस। अभी इसमें मैं एक लाइन लिख रहा हूँ जो तुम्हें अभी समझाने के स्कोप के बाहर होगा, बस तुम लोग ये फाइल ये लाइन एक बार समझ लो। व्यू मॉडल स्कोप डॉट लॉन्च, सो ये लाइन अभी के लिए कोरूटीन्स में आती है, और कोरूटीन्स एक कॉम्प्लेक्स टॉपिक है जो इस वर्कशॉप के स्कोप के अंडर नहीं आता। सो वो तुम पार्ट छोड़ दो, ये पार्ट पे ध्यान दो कि इसके बाद क्या है। सो तुम्हें हमने एक वेन एक्सप्रेशन सिखाया था, तो अभी उसका हम लोग यूज करते हैं कि वेन एक्सप्रेशन में हमने उस इवेंट को पास कर दिया। तो अभी हम लोग क्या देख रहे हैं, वेन इवेंट, हमें एक इवेंट मिलेगा। अगर वो इवेंट हमारा इवेंट इवेंट्स डॉट लॉग इन टाइप का होगा, हम लोग क्या करेंगे। सो आर बेसिक एम इज कि मतलब बंदे ने लॉग इन कर लिया, और सिंस बंदे ने लॉग इन कर लिया तो हमारा जो सक्सेसफुल लॉग इन पैरामीटर था इसको हम लोग को पास करना है जो हमारा रेपोजिटरी से जो वैलिडेट फंक्शन है, वैलिडेट स्टूडेंट नाम से उसको हम लोग को ये इवेंट का स्टूडेंट पास करना है। ओके अभी ये एरर थोड़े देर के लिए इग्नोर करो, मैं इसको बता रहा हूँ तुम लोग को कि ये एरर क्यों आ रहा है। बस तुम करेंटली ये समझ लो कि ये वाला पार्ट क्या कर रहा है कि तुम्हारा जो भी यूज़र है उसको हम लोग क्या, मतलब देखो ये जो हमारा वैलिडेट स्टूडेंट जो फंक्शन था, ये फंक्शन क्या कर रहा है, रिटर्न बूलियन। अभी जब ये बुलियन रिटर्न करेगा तो उस हिसाब से हमारा सक्सेसफुल लॉगिन सेट होगा, कि अगर हमारा बुलियन ट्रू रिटर्न हुआ तो हमारे सक्सेसफुल लॉगिन में ट्रू वैल्यू स्टोर हो जाएगी और हमारा यूजर लॉग्ड इन है। अभी ये तो एक केस हो गया। अगर समझ लो हमें इवेंट आ रहा है कि हमारा इवेंट रजिस्टर का है, तो हम लोग क्या कर लेंगे, हम लोग सिंपली हमारा जो रेपोजिटरी है जो हमने बनाया था, हमने जो रेपोजिटरी बनाया था उसमें हम लोग रजिस्टर फंक्शन कॉल कर लेंगे, और उसमें हम लोग जो हमारे इवेंट के साथ स्टूडेंट आया था उसको भेज देंगे। समझ गए, जो हमारा, अगर समझ लो हमारा जो इवेंट हमें पास हो रहा है वो इवेंट अगर लॉगिन वाला होगा तो हम लोग लॉगिन वाला फंक्शन कॉल करेंगे, और उसका जो भी रिजल्ट आएगा वो हमारे सक्सेसफुल लॉगिन वाले फंक्शन में स्टोर कर लेंगे। अगर वो इवेंट रजिस्टर टाइप का होगा
तो हम लोग रिपोजिटरी में हमारा स्टूडेंट रजिस्टर कर लेंगे। और एक सिंपल सा मतलब दिमाग में यही लॉजिक आता है कि अगर कोई बंदे ने रजिस्टर कर लिया तो उसको लॉगिन भी हमें ट्रू कर ही देना चाहिए, मतलब अगर उसके क्रेडेंशियल्स उसने अभी रजिस्टर कर लिया तो उसे ट्रू भी कर ही देते। ये तो हो गए दो टाइप के हमारे इवेंट्स। और एक थर्ड टाइप का इवेंट क्या था हमारे पास, लॉग आउट का। तो हम लोग इवेंट्स डॉट लॉग आउट के लिए भी लॉजिक लिख लेते हैं। तो अभी लॉग आउट वाले लॉजिक में क्या होगा कि लॉग आउट का मतलब क्या था कि हमारा जो लॉग आउट वेरिएबल है दैट शुड बी मार्क्ड विद ट्रू, दैट शुड बी चेंज टू ट्रू। सो ये इतना पार्ट समझ गया हैंडल इनपुट फंक्शन कैसे बन रहा है। ये एरर छोड़ो, ये मैं अभी तुम्हें बताता हूँ, पर इतना पार्ट समझ गया क्या व्हेन फंक्शन कैसे हैंडल हो रहा है और वो सारी चीजें, इतना पार्ट समझ गया? यस ओम माइक अंबुजा को समझ गया। हैंडल इनपुट फंक्शन सिर्फ एक इवेंट लेता है और वो उस इवेंट के हिसाब से वो देखता है कि अगर इवेंट लॉगिन टाइप का है तो वो लॉगिन फंक्शन को कॉल करेगा, अगर रजिस्टर टाइप का है तो वो रजिस्टर को कॉल करेगा, और अगर वो लॉग आउट टाइप का है तो वो लॉग आउट वाली चीजें करेगा। इतना पार्ट समझ गया? ओके नाउ लेट्स मूव टू ये एरर क्यों आ रहा है अभी हमें ये पार्ट देखते हैं। सो ये एरर तुम्हें थोड़ा सा समझ रहा होगा, तो ये रिपोजिटरी ऐसी कोई चीज हमने यहाँ पर बनाई नहीं है। सो यहाँ पर आती है चीज, हमने जो डिपेंडेंसी इंजेक्शन का कॉन्सेप्ट समझा था वो इस्तेमाल करने की। सो व्हाट वी विल डू इज दैट हमें एक प्राइवेट वेल बनाना है रिपोजिटरी नाम का। जो किस टाइप का होगा, हमारी जो लॉगिन रिपोजिटरी जो हमने बनाई है उस टाइप का होगा। तुम्हें दिख रहा होगा कि मतलब बहुत ही ज्यादा ही एरर सारे इस पे, और ये सारे ठीक हो जाएंगे जब भी हम लोग इसके ऊपर एक ये वाला एनोटेशन लगाएंगे व्यू मॉडल का। फिर यहाँ पर हमें क्या करना है, सिंस एक व्यू मॉडल को ये करता है, ओके सॉरी मैंने गलत देने वाला यहाँ पर रखे। तो ये हम लोग इस लॉगिन व्यू मॉडल में एक पैरामीटर पास कर रहे हैं कंस्ट्रक्टर में रिपोजिटरी। ये रिपोजिटरी किस टाइप की है, लॉगिन रिपोजिटरी टाइप की। सो अभी इसके बाद थोड़ा सा बॉयलर प्लेट कोड आएगा, मे बी वो तुम्हें टफ लगे मतलब अभी समझ में ना आए, पर वो पार्ट भी इम्पोर्टेंट है जो भी हम लोग चीज़ें कर रहे हैं उसके लिए। सो सिंस डिपेंडेंसी इंजेक्शन हम लोग का एक हम लोग यूज कर रहे हैं कि वो डिपेंडेंसी इंजेक्शन क्या करेगा, वो समझेगा कि ओके लॉगिन रिपोजिटरी का एक इंस्टेंस इस क्लास को चाहिए तो वो बना के दे देगा। क्या करो, ये जो तुम्हारा GDSC लॉगिन वाला जो पैकेज है इसके अंदर एक नया पैकेज बनाओ DI नाम से। अब इस DI फाइल में तुम्हें एक नया क्लास फाइल बनाना है जो होगा ऐप मॉड्यूल नाम से। What this app module will be used to do is that ये एक ऑब्जेक्ट होगा और ये क्या करेगा, तुम्हारे हिल्ट को बताएगा कि तुम्हें किस टाइप का रिपोजिटरी तुम्हें पास करना होगा जब भी तुम्हारा लॉग इन रिपोजिटरी कॉल होगा। सो इसके ऊपर कुछ एनोटेशन आ जाते हैं @module वगैरह, ये तुम्हें अभी थोड़े से कंफ्यूजिंग लगेंगे और अभी तुम्हें मतलब समझाने में टाइम भी थोड़ा सा शॉर्टेज है इसलिए समझा नहीं पाऊंगा, पर तुम लोग ये समझ लो कि कुछ सिंगलटन कंपोनेंट होता है जो तुम्हें कॉन्सेप्ट समझा जाता है सिंगलटन का, वो इसमें यूज होगा कि जैसे ही वो एक्टिविटी डिस्ट्रॉय हो जाएगी ये सिंगल कंपोनेंट भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा। और ये एक प्रोवाइड से कि मतलब जिससे तुम लोग हिल्ट को बताते हो कि ये फंक्शन किसी को तो एक लॉग इन रिपोजिटरी का इंस्टेंस प्रोवाइड करेगा। इसके नीचे आ जाता है तुम्हारा गेट रिपोजिटरी, जो एक क्लास ही होगा
बड़ा लॉगिन रिपोजिटरी टाइप का, और जो लॉगिन रिपोजिटरी को कॉल करेगा। सो क्या होने वाला है, जब भी तुम्हारा लॉगिन व्यू मॉडल जो है, जब भी तुम्हारा यहाँ से वो देखेगा कि ओके इट नीड्स अ रिपोजिटरी विच इज गोइंग टू बी अ लॉगिन रिपोजिटरी टाइप, तो वो अपने डिपेंडेंसी इंजेक्शन फाइल में जाके देखेगा कि कौन सा ऐसा मॉडल है जो इसको कॉल करने में हेल्प करेगा। तो व्हेन वी कम इनसाइड आर ऐप मॉड्यूल, सो वी सी ये फंक्शन प्रोवाइड करने वाला है, तो मतलब ये कहीं ना कहीं यूज होने वाला होगा। और ये सिंगल टन का मतलब अभी रहने दो। तो वो आके देखेगा ओके यहाँ पर है गेट रिपोजिटरी जो कॉल होगा, जिसका मतलब है एक लॉगिन रिपोजिटरी टाइप का, और वो लॉगिन रिपोजिटरी को कॉल करने वाला है। सो दिस फंक्शन विल बी कॉल्ड, दिस क्लास विल बी कॉल्ड, एंड इट्स इंस्टेंस विल बी स्टोर्ड इन दिस वेरिएबल नोन एज रिपोजिटरी। इतना आइडिया, मतलब थोड़ा थोड़ा आइडिया आ गया क्या हो रहा है इधर, क्या नहीं हो रहा है। ये थोड़ा सा टफ है पार्ट समझ रहा हूँ, बट ये तुम्हें अभी थोड़ा सा फ्लो समझाने के लिए था, कि मतलब ये तो थोड़ा बॉयलर प्लेट कोड समझ के तुम लोग लिख लो। तुम जैसे जैसे थोड़ा सा खुद से एक्सप्लोर करोगे तो तुम्हें समझेगा कि ये पार्ट में क्या हो रहा होगा। बस फ्लो समझ लो जो मैंने अभी बताया, अभी इतना पार्ट समझ गए। अभी जरा 5-10 मिनट का ब्रेक लेते हैं, कुछ भी एरर्स तुम्हें आ रहे हैं, कुछ भी डाउट्स हैं वो तुम चैट में डाल सकते हो, और फिर हम लोग मूव ऑन कर जाएंगे यूआई बनाने के पार्ट में। जो भी अभी तुम्हें बैकएंड में एरर्स आ रहे हो, जो भी तुम्हारे डाउट्स हो, क्वेरीज हो, वो तुम लोग लिख सकते हो चैट में। अगर समझ गए तो फिर यस डाल दो, अगर ये पार्ट में कुछ एरर तुम्हें लग नहीं रहा, जो भी आए समझ गए तुम लोग तो। एक बार मैं वापस तुम्हें सब कुछ चीजें रिवाइज करा देता हूँ। सबसे पहले हमने क्या किया, हमने एक क्लास बनाया। क्लास क्या है, एक स्कीमा टाइप है जिसमें तुमने स्टूडेंट नाम का एक क्लास बनाया, जिसके दो ही वेरिएबल्स है, दो ही प्रॉपर्टीज है, यूजर नेम और पासवर्ड। फिर हमने क्या किया, एक नकली डेटाबेस या फिर डेटा सोर्स जैसे बना लिया, जो एक लिस्ट है, म्यूटेबल लिस्ट, सो दैट वी कैन ऐड एंड रिमूव न्यू यूजर्स, न्यू एंड ओल्ड यूजर्स। और इसमें हमने कुछ डमी डेटा अभी के लिए भर लिया है। फिर हमने क्या किया, हमने MVVM आर्किटेक्चर फॉलो कर रहे हैं, तो जो बिजनेस लॉजिक है वो एक दूसरे पैकेज में लिखना शुरू किया, और वहां पर पहले हमने 3 सब क्लास सील्ड क्लासेस, एक सील्ड क्लास में 3 सब क्लासेस बना लिए। एक तो है लॉगिन के लिए, जो लॉगिन की सारी चीजें हैंडल करेगा, एक होगा रजिस्टर हैंडल करने के लिए, और एक होगा लॉगआउट हैंडल करने के लिए। ये तीनों भी इवेंट सील्ड क्लास को टाइप के होंगे। फिर हमने क्या बोला कि एक लॉगिन रिपोजिटरी बनाते हैं, जिसमें वो सारे फंक्शंस लिखते हैं जिससे हम हमारे डेटाबेस के साथ इंटरेक्ट करने वाले। तो देर अभी के लिए हमने दो फंक्शंस लिखे, एक तो है रजिस्टर करने के लिए। रजिस्टर का सिंपल मतलब क्या होता है कि हमारे डेटाबेस में वो स्टूडेंट की सारी डिटेल्स ऐड कर दो। और दूसरा क्या है, दूसरा है वैलिडेट स्टूडेंट। वैलिडेट स्टूडेंट कब यूज होगा, लॉगिन करते टाइम, वो एक बूलियन रिटर्न करेगा यस और नो। वैलिडेट स्टूडेंट मतलब वो स्टूडेंट एग्जिस्ट करता है या नहीं करता हमारे डेटाबेस में, तो वो के लिए हमने हमारा लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स लिया। अभी तुम लोग बोलोगे कि ये जो हमने बस एक स्टूडेंट पास किया है, ये पूरे ये दोनों कैसी चीजें वेरीफाई करेगा, यूजर नेम और पासवर्ड। सो दिस इज वन ऑफ द स्पेशलिटीज कि जब भी तुम स्टूडेंट क्लास के साथ एक किसी डेटा क्लास का ऑब्जेक्ट तुम लोग कंपेयर करोगे, तो जब भी तुम सिंपली ऐसे लिखोगे ऑब्जेक्ट 1 इक्वल्स टू ऑब्जेक्ट 2, तो वो सारे पैरामीटर्स चेक करेगा, और अगर एक भी पैरामीटर डिफरेंट होगा तो वो तभी भी तुम्हें फॉल्स रिटर्न करेगा। सो ये एक डेटा क्लास का प्लस पॉइंट है। सो दैट इज वॉट वी आर लेवरेजिंग हियर। तो ये दोनों हमने फंक्शन बना लिए जो तुम्हारे डेटाबेस के साथ इंटरेक्ट करेंगे। अभी जो हमने व्यू मॉडल का कॉन्सेप्ट सीखा था, वो हमने इम्प्लीमेंट किया यहाँ पर। दो वेरिएबल्स बनाए, लॉग इन और लॉग आउट नाम से, और ये दोनों वेरिएबल्स म्यूटेबल स्टेट के बनाए, बिकॉज देयर स्टेट्स हैव टू बी चेंज अकॉर्डिंग टू व्हाट द यूजर इज गोइंग टू परफॉर्म। और ये दोनों के हमने सेटिंग मेथड्स प्राइवेट कर लिए। प्राइवेट करने का मतलब क्या हुआ, ये दोनों के हमने सेटिंग मेथड्स सिर्फ इसी इसी क्लास से सिर्फ इसी क्लास से चेंज हो सकते हैं या फिर एक्सेस हो सकते हैं, वैसा हमने इस पर काम इसमें से इस पर हमने रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए कि जो भी इसके सेटर मेथड्स हैं वो इसी क्लास में से ही कॉल हो सकते हैं। फिर हमने बनाया एक हैंडल इनपुट फंक्शन, जिसमें क्या होगा, हमारे इवेंट्स पास होंगे। जो हमारे इवेंट्स थे 3 टाइप्स के,
वो हमने when expression में compare कर लिए कि अगर हमारा event login type का है तो successful login हो जाना चाहिए, successful login के लिए validate student ये function call होगा. Second था हमारा events.register events.register type का event. Register करते time हमें क्या करना था, हमें register function call करना था जो हमारे login repository में stored है. और हमने एक डिफॉल्ट क्या कर दिया कि कोई बंदा रजिस्टर करेगा तो उसको हम लोग लॉगिन भी तभी के तभी करा देंगे, वापस से लॉगिन नहीं करना होगा. और अगर लॉगआउट फंक्शन लॉगआउट इवेंट होगा तो लॉगआउट इवेंट के लिए हम लोग लॉगआउट को ट्रू कर देंगे. इतना काम हमने बैकएंड में किया है. इतना पार्ट समझ गया होगा तो यस लिख दो. कोड करके नहीं हुआ होगा तो चलेगा, बाद में भी तुम लोग कोड कर सकते हो. पर समझने वाला पार्ट इतना समझ गया तुम लोग को, यस नो. अभी इसी जैसे ये बैकएंड है तो अभी तुम लोग क्लैरिटी मतलब कोई वे नहीं है ये टेस्ट करने के लिए. जैसे फ्रंट एंड में ये सारे फंक्शंस इनपुट होंगे तुम्हें इसका यूज़ होते हुए दिख जाएगा. अभी बैकएंड में है तो वी कैन नॉट डायरेक्टली टेस्ट आर बैकएंड हियर, वी नीड सम यूआई टू टेस्ट इट. सो वो हम नेक्स्ट पार्ट में अभी यूआई बनाना शुरू करेंगे, वहाँ पर तुम लोग उसको टेस्ट कर सकते हो और तुम लोग इसका यूज देख सकते हो ये कैसे यूज होगा. वर्क कैसे कर रहा है उतना समझ गया होगा तो यस लिख दो चैट में जो भी है. आई होप जो भी नहीं लिख रहे उन्हें समझ गया होगा क्या पार्ट हुआ है अभी बैकएंड में. ओके अंबुजा, सिर्फ अंबुजा को समझा लग रहा है और ओम को समझे ऐसा ही है. सो आई एम गेसिंग कि सबको समझ गया होगा जो भी पार्ट है और सारी क्वेरीज भी सॉल्व होंगे. मे बी ये हिल्ट वाला पार्ट समझा नहीं होगा तो इट्स ओके, अभी नहीं समझा तो भी. बट हाँ वो एरर्स थोड़े से बाद में सॉल्व कर लो, अभी के लिए तो कोड पार्ट पे फोकस कर लो कि कैसे लॉजिक वर्क कर रहा है. वो सब एरर्स तो सॉल्व हो जाएंगे बाद में भी. मतलब किस में एरर्स आ रहे हैं, हिल्ट वगैरह में एरर्स आ रहे हैं क्या? इम्पोर्ट में हाँ हाँ बाद में भी तुम लोग कोड कर सकते हो, अभी तुम लॉजिक समझ लो. ये कोड हम तुम्हारे साथ शेयर कर देंगे तो तुम लोग फिर कर सकते हो. हाँ चलेगा, बाद में तुम लोग एरर सारे सॉल्व कर लो. अभी के लिए तुम लोग कोडिंग पार्ट, हम लोग कैसे लॉजिक समझा रहे और कोड कर रहे उस पर ध्यान दो. ओके सो टाइम कम है, सो लेट्स मूव ऑन टू द यूआई पार्ट. यू टेक ओवर फ्रॉम हियर. Okay, so thank you guys. Now Priyansh will move forward with the UI part. Thank you, Sachit. Yes. तो स्क्रीन दिख रहा है सब लोग को? ओके तो पहले तो UI बनाने से पहले UI सोचना पड़ता है. आई गेस सब लोग उठे हुए रहेंगे, नींद में तो नहीं रहेंगे अभी. तो लेट अस स्टार्ट. यूआई बनाने से पहले यूआई सोचना पड़ता है कि एग्जैक्टली बनाना क्या है. तुम्हें एक टेम्पलेट या एक डिज़ाइन दिमाग में रखना पड़ता है. तो जब हम लोग सोच रहे थे कि क्या करना है तो हमने इस डिज़ाइन के बारे में सोचा. और कभी भी हम डिज़ाइन को दिमाग में रख के ही हमारे यूआई को कोड करते हैं. तो आई गेस सबको विजिबल है. यप, तो ये हमारा लॉगिन है, रजिस्टर सेम ही रखा है, खाली बटन्स का फ़र्क है. And this will be our home page. I guess थोड़ा zoom in हो रहा है, एक मिनट. हाँ ये हमारा होम पेज रहेगा, the one where you reach after successfully logging in or registering. तो login से start करते हैं पहले. तो यहाँ पे देख सकते हो कि background ऐसा एक plain color नहीं है, gradient है. gradient का मतलब पता है कि कौन पहली बार सुना है? तो ग्रेडियंट बेसिकली कलर शेड रहता है जो ऐसा मूव होता है. इट कंप्राइजेज ऑफ टू और मोर कलर्स और वो एक ग्रेडियंट मतलब एक शेड की तरह एक्ट करता है. हॉरिजॉन्टल है, वर्टिकल है, बहुत सारे ग्रेडियंट रहते हैं. लीन सर ग्रेडियंट अपना सर्कुलर ग्रेडियंट भी रहता है.
तो ये ग्रेडियंट कलर है और ये एक बहुत बड़ा स्क्रीन है ग्रेडियंट कलर, जिस पे ये जो GDSE का लोगो है ये तुम देख सकते हो क्लिप्ड है सर्कल शेप पे। इसे हम जेट पैक लैंग्वेज में या इन जनरल आई गेस बाकी UI डेवलपिंग लाइब्रेरीज में भी क्लिप बोलते हैं। हमने ये लोगो को क्लिप कर रखा है सर्कल शेप पे। एंड देन वी हैव आर टेक्स्ट वेयर गूगल डेवलपर स्टूडेंट क्लब VJTR। एंड देन हमारे पास दो टेक्स्ट फील्ड्स हैं, टेक्स्ट फील्ड्स हमारी इनपुट के लिए जहाँ पे हम हमारा एट्रीब्यूट जो भी डालेंगे हम लॉग इन वगैरह करने के लिए, देन लॉग इन। एंड देन इधर भी एक बटन रहेगा कि इफ़ यू आर न्यू टू दिस देन यू कैन क्लिक टू रजिस्टर यर। आई गेस समझ रहा रहेगा मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो क्लिप वगैरह। ओके तो ऐसा रहता है हमारे UI का। तो अब इसे कोड करने के बारे में ट्राई करते हैं। तो तुम अभी सोच रहे होगे कि ये कैसे मतलब ब्रेक डाउन करें, तो पहले तो बेसिक फॉर्म में तुम्हें कलर के बारे में सोचना पड़ेगा, तुम्हारा कलर क्या है इसमें और क्या क्या कंपोनेंट्स यूज हो रहे हैं। तो इतना तो देख ही सकते हो कि ये बहुत बड़ा कॉलम बना सकते हैं इससे। ये तुम्हारा लोगो एक इमेज है जिसको हम क्लिप कर सकते हैं सर्कल शेप पे। ये टेक्स्ट हो गए, ये दो टेक्स्ट फील्ड्स हो गए, इन दो बटन्स हो गए। तो अब उस हिसाब से सोचते हैं और कोड करने का ट्राई करते हैं। तो मैं 1 मिनट मेरा विंडो स्विच करूंगा। सब लोग को दिख रहा रहेगा तो एक बार यस वेस बोल दो। आई गेस बराबर से विजिबल होना चाहिए। ओके तो पहले तो कलर से ही स्टार्ट करते हैं, हमारा काम वही है कि कलर से स्टार्ट करना हमें। विजिबल तो है आई गेस, यप कलर से स्टार्ट करना हमें बेसिकली। तो कलर तो कैसे, अगर तुम फिग्मा में कोई भी टेम्पलेट बना रहे हो, इस वेबसाइट का नाम फिग्मा होता है जो मैंने तुम्हें दिखाया था। ये UI बनाने के लिए मोस्टली यूज किया जाता है, UI और बहुत सारे अलग टेम्पलेट्स। तो कलर कोड्स तो हार्ड कोडेड वैल्यूज रहती है, वो तुम ले सकते हो वहां से। तो अभी के लिए मैं उसमें डीप में नहीं जा रहा। बेसिकली जो दो कलर के ग्रेडियंट्स यूज हुए हैं वो उनकी वैल्यूज ये है, ठीक है। ये तुम्हें मिल जाती है कहाँ पे भी नेट पे से तुम निकाल सकते हो। ये मैंने ऐसे color.kt फाइल में डिफाइन कर दिया है। कल का अगर अटेंड किया रहेगा तो मैं याद रहेगा थीम डायरेक्टरी का पार्ट है। यहाँ पे डिफाइन करने के बाद हम लोग आगे जाते हैं हमारे पैकेज क्रिएशन पे। तो अभी तक डेटा DI और डोमेन बन चुका है। तो MVVM आर्किटेक्चर में एक और पैकेज रहता है विच इज कॉल्ड प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन तुम्हारी सारी UI ओरिएंटेड कंपोजेबल्स कंपोनेंट सबको वहीं पे स्टोर करता है। तो प्रेजेंटेशन में तुम्हारी सारी कंपोजेबल्स बनती है। उसके अंदर विल मेक अनदर पैकेज कॉल्ड कंपोजेबल्स। उसके अंदर हम स्टार्ट करते हैं हमारे जो भी हमारा लॉगिन स्क्रीन है उससे, ठीक है। तो लॉगिन स्क्रीन अभी जैसा हमने सोचा था इसके बारे में जरा दिमाग लगाते हैं पहले तो, कि क्या समझा। पहले तो कंपोजेबल फंक्शन बनाएंगे बेसिक फॉर्म में अपना, ठीक है। बेसिक फॉर्म में कंपोजेबल फंक्शन बनाएंगे, इसमें हम नाम दे देते हैं लॉग इन पेज, ठीक है। ऑल्सो हम इसमें व्यू मॉडल की हमारी ऑब्जेक्ट को पास करेंगे। बेसिकली जैसे सचित ने समझाया, UI तुम्हारा बैकएंड के साथ इंटरेक्ट करेगा और व्यू मॉडल एक एक मिडल मैन की तरह काम करता है जो तुम्हारे रिपोजिटरी और UI के बीच में जो भी डेटा फ्लो होता है उसे रेगुलेट करता है, स्टेट इवेंट को हैंडल करता है वगैरह वगैरह। तो हमें एक व्यू मॉडल की ऑब्जेक्ट तो पास करनी पड़ेगी। फिर हम आते हैं हमारे पहले इस पे, जैसा मैंने कहा था एक बहुत बड़ा कॉलम रहेगा, एक कॉलम क्रिएट करते हैं। फॉलो कर रहे रहोगे, अगर नहीं कर रहे रहोगे तो डायरेक्ट चैट में लिखो। मैं अज्यूम कर रहा हूँ अगर चैट में नहीं लिख रहे हो तो सब फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। मॉडिफायर डालते हैं पहले तो, बेसिक मॉडिफायर। फिल मैक्स साइज पूरी स्क्रीन भरनी चाहिए हमारी, और
बैकग्राउंड, तो अब बैकग्राउंड में हमें ग्रेडियंट डालना है, और ग्रेडियंट डालने के लिए तुम ब्रश का यूज करते हो, जो ब्रश कीवर्ड है ना इसका यूज करते हो। ब्रश तुम्हारा ग्रेडियंट को डिक्लेयर करने के लिए यूज होता है। तो हम ऊपर एक वेरिएबल बना ही देते हैं इस ब्रश के लिए। हमारी यूआई में तुम जितनी चीजों को एब्स्ट्रैक्ट रखोगे ना, इंस्टेड ऑफ हार्ड कोडिंग ओवर हियर, ये तुम यहाँ पे भी कर ही सकते हो। तुम ट्राई करते हो कि उसे जितना चाहे उतना एब्स्ट्रैक्ट रखो, लाइक पहले ही वेरिएबल्स को डिक्लेयर कर दो, ताकि जब प्रोडक्शन लेवल पे इन पे काम होता है तो टेस्टिंग करना थोड़ा इजी पड़ जाता है। तो वैल ब्रश में यहाँ पे डिक्लेयर कर देता हूँ, ब्रश बट एक हॉरिजॉन्टल ग्रेडियंट है। अगर तुमको दिखाऊं एक मिनट प्रियंश, हाँ मे बी जरा तेरा स्क्रीन ऐसे मोबाइल टाइप व्यू में दिख रहा है, थोड़ा ब्रॉड हो जाता तो विजिबल है क्या, मतलब वही मैं पूछ रहा था। हाँ विजिबल है पर वो ऐसे थोड़ा स्क्वायर शेप में आ गया है तेरा स्क्रीन। ओके ओके मैं देखता हूँ अगर होता है। वापस एक बार वो, पहले तो मैं फिग्मा दिखा दूं एक और बार। ठीक है, तो अगर तुम देख सकते हो तो ये एक हॉरिजॉन्टल ग्रेडियंट है। हॉरिजॉन्टल ग्रेडियंट इन द सेंस जो कलर का जो शिफ्ट है, अगर तुम ऑब्जर्व करोगे कलर तुम्हारी यहाँ से यहाँ ऐसे चेंज हो रही है हॉरिजॉन्टली, तो इसे हॉरिजॉन्टल ग्रेडियंट बोलते हैं। ठीक है, हॉरिजॉन्टल ग्रेडियंट है ये। तो आप सीधे एंड्रॉयड स्टूडियो पे काम करते हैं। ठीक है, आई होप अभी तो सीधा होना चाहिए, कि आई डोंट थिंक सो मैं इससे बेटर कर सकता हूँ। ओके, अगर विजिबल नहीं है तो बोल देना, ब्रश डॉट हॉरिजॉन्टल ग्रेडियंट, एंड मैंने कलर डॉट के टी में पहले ही डिफाइन कर दी थी ये दो वैल्यूज, तो मैं इन्हें ही बुला लेता हूँ यहीं पे। ब्रश डॉट ग्रेडियंट, और इसमें तुम्हें लिस्ट ऑफ कलर्स पास करनी रहती है इस फोल्ड फंक्शन में। तो तुम पास करोगे अरे ग्रीन 100 जो मैंने वहां डिफाइन की थी, एंड दूसरा तुम्हारा ब्लू 100। ठीक है, अगर फॉलो कर रहोगे तो ये दो कलर्स है वो, मैंने इन्हें यहाँ कॉल कर लिया। अब मैं आगे बढ़ता हूँ अपना इस पे, कि मैं बैकग्राउंड पे ये ब्रश डाल दूंगा। मैं आउटपुट दिखाऊंगा बट थोड़ा पेशेंस रखो। अब मैं वर्टिकल अरेंजमेंट रखता हूँ, मुझे सब कुछ स्पेस्ड बाय चाहिए रादर देन बीइंग एट सेंटर, मुझे सब कुछ स्पेस्ड बाय चाहिए। अरेंजमेंट डॉट स्पेस्ड बाय, मैं एक वैल्यू डाल देता हूँ 10 dp। इसका मतलब क्या हुआ है कि मेरी जो भी कंपोनेंट रहेगी इस कॉलम में वो वर्टिकली अरेंज रहेगी टॉप से, बट उस हर एक कंपोनेंट के बीच में 10 dp की स्पेस रहेगी। हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट दे देता हूँ, अलाइनमेंट मतलब बीच में रहेगा मेरा सब कंटेंट, ना कि स्क्रीन के लेफ्ट में या स्क्रीन के राइट में। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं, आई गेस इतने एट्रीब्यूट्स इनफ है स्टार्ट करने के लिए। अब हम स्पेसर डिफाइन करते हैं, स्पेसर मतलब गैप टॉप स्क्रीन से, तो ऐसा भी नहीं कि पूरा ऊपर चिपका हुआ चाहिए, मैं चाहता हूँ थोड़ा गैप रहे मेरी टॉप जो स्टेटस बार, जो ऊपर के जिसे हम ड्रैग करके नीचे हम सब देखते हैं वाईफाई वगैरह ऑन करते हैं, उसे स्टेटस बार बोलते हैं। तो मैं चाहता हूँ मेरी स्टेटस बार और मेरे कंपोनेंट के बीच में थोड़ा गैप हो, तो मैं एक हाइट की स्पेसर डाल देता हूँ 25 dp। फिर अब जैसे मैंने बोला था, वो जो तुम्हारा यूआई का जो लोगो था वो एक तरीके से एक बॉक्स था। ठीक है, वो एक बॉक्स था तुम्हारा लोगो, तो स्टार्ट करते बॉक्स बनाने से ही। बॉक्स बनाते हैं, उसकी साइज, ये सब जो साइज मैं दे रहा हूँ ना ये काइंड ऑफ प्री डिटरमिन्ड थी हम लोग के लिए, हमने सोच रखा था, इसलिए मैं थोड़ा जल्दी जल्दी दे रहा हूँ, नहीं तो तुम्हें ट्राई करना पड़ता है तुम्हारे कैलकुलेशंस के हिसाब से। तो मैं इस बॉक्स की साइज दे देता हूँ 220 dp, और मैं जैसा मैंने कहा था मैं इस बॉक्स को क्लिप कर दूंगा एक सर्कल शेप पे, चाहता हूँ कि ये जो बॉक्स है ना ये सर्कल शेप में क्लिप्ड रहे। बॉक्स की कोई खुद की बॉर्डर डिफाइंड नहीं रहती अनलेस एंड अंटिल तुम उसमें कोई कलर नहीं डालते हो,
तो इसलिए पहले तो तुम बॉक्स जब बिना किसी एट्रीब्यूट के बनाओगे तो वो एक स्टैंडर्ड स्क्वायर में बन के आएगी, बट तुम चाहते हो कि नहीं ये बॉक्स एक सर्कल पे क्लिप्ड रहे या सर्कल शेप्ड में रहे, तो इसके लिए क्लिप का यूज करते हैं। डॉट बैकग्राउंड, बैकग्राउंड में मुझे कलर लाइट ग्रे देना था, ठीक है। ऑल्सो मेरे जो इस बॉक्स का कॉन्टेंट रहेगा दैट इज बेसिकली माई लोगो, GDSE का लोगो, वो सेंटर में रहना चाहिए पूरी तरीके से, तो मैं सेंटर रखता हूँ इसे। अब हम सोचेंगे कि भाई इमेज डालना है, तो पहले तो इमेज को हमें हमारी रेजोल्यूशन फाइल में लाना पड़ता है बेसिकली। ये इमेज बाहर की कंपोनेंट है, ये इमेज जेटपैक में आई नहीं है, तो इसे डालने के लिए हमें ड्रॉएबल फोल्डर ढूंढना पड़ेगा पहले तो, और ड्रॉएबल फोल्डर में हमें ये लोगों को लाना पड़ेगा। हमने ये इमेज सेव करके रखी है, मैं फटाक से इसे बस कॉपी पेस्ट कर देता हूँ ताकि काम आसान हो जाए। ओके, आई थिंक बराबर है, ठीक है, ये लोगो आ चुकी है मेरी। अब मैं चाहता हूँ कि ये लोगो बेसिकली एक इमेज ही है, राइट? तो मैं चाहता हूँ कि ये इमेज आए ये बॉक्स के अंदर, ठीक है। फॉलो कर रहे हो ना यार, चैट में या कुछ भी लिख दो, मैं रुका हुआ हूँ थोड़ा। ओके ओके, ध्रुव इज फॉलोइंग, अंबुजा, ओम ओम, ओके ओके, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि मैं ये थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। इमेज में है ना तुम्हारे पास बहुत टाइप्स रहते हैं, बिट मैप, इमेज वेक्टर वगैरह। इमेज वेक्टर्स आर मोस्ट ऑफ द टाइम्स यूज फॉर स्मॉल लोगोज वगैरह, लेकिन जो तुम्हारी मेन जो रहती है ना, जो भी लोगो टाइप रहती है, कोई एक्चुअल इमेज रहती है, वो मोस्ट ऑफ द टाइम पेंटर से डिफाइन होती है। अब पेंटर के लिए ये एक, ठीक है, एक स्टैंडर्ड सिंटैक्स है, तो इसमें तुम अब ज्यादा समझने मत जाओ कि ये ऐसा क्यों लिखा है पेंटर फिर पेंटर रिसोर्स, ये एक स्टैंडर्ड सिंटैक्स है, ठीक है। तो अभी हम लिखते हैं यहाँ पे पेंटर, और इसमें मुझे एक पेंटर रिसोर्स करके कंपोजेबल पास करनी पड़ती है, जिसमें मैं मेरी इमेज की आईडी दूंगा। आईडी मतलब उसकी एक लोकेशन रहती है आईडी, तो वो तुम्हारी आर डॉट, एक मिनट आने दो, सारे आर्स को आने देने का, थोड़ा स्लो रहता है एंड्रॉइड स्टूडियो इस रिस्पेक्ट में, ठीक है। अब इसमें से तुम्हें अपनी वाली पैकेज की आर ढूंढनी है, मेरे लिए ये है, जस्ट अ मिनट, ओके, आई डोंट थिंक सो, ठीक। तो यहाँ पे पैकेज का नाम चेंज कर देते हैं, आई डोंट नो व्हाई इज दिस हैपनिंग, ठीक, एंड ये तुम्हारी आर फोल्डर हो गई। Day 3 login. I don't know why it is not showing over here. लेकिन ठीक है, अभी के लिए मैं जो मुझे दिख रहा है मैं एटलीस्ट उस पर कोड करके आगे बढ़ता हूँ। पैकेज नाम गलत आ रही है, तुम्हारे रेफरेंस के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। पैकेज का नाम मैंने डाल दिया, ये तुम्हारी आई डी हो गई एक तरीके से पैकेज की नाम। कॉन्टेंट डिस्क्रिप्शन कंपल्सरी रहता है, एक मिनट में ऐसे थोड़ा रीऑर्गेनाइज कर देता हूँ, अच्छे से दिख जाएगा, ठीक है। कंटेंट डिस्क्रिप्शन तुम कुछ भी डाल सकते हो, लेट अस जस्ट डू GDSE लोगो, एंड देन इमेज का काम हो गया, कंटेंट डिस्क्रिप्शन डाल दिया। अब इस इमेज को अगर तुम रन करने जाओगे, एक सेकंड एक टेस्ट रन कर ही लेते हैं जिससे सबको आउटपुट आ जाए। लेट मी कॉल दिस इन माय मेन एक्टिविटी, लॉगिन पेज, ठीक है। अभी मैं रन करता हूँ, मैं एक सेकंड मेरे फोन पे रन करूंगा उसे समझाने के लिए, जरा मुझे सॉफ्टवेयर खोलना पड़ेगा एक।
ठीक है, आई गेस सबको ये दिख रहा रहेगा। ये एक वाइजर करके सॉफ्टवेयर रहता है जिससे तुम अपनी मोबाइल की स्क्रीन को डिस्प्ले करवा सकते हो। तो ये ऐप रन करके देखते हैं। मैं एम्युलेटर यूज़ इसलिए नहीं करता क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स मेरा एम्युलेटर बहुत स्लो चलता है एंड आई प्रेफर रनिंग माई ऐप्स ऑन माई मोबाइल। इसलिए पहले तो ये रन करते हैं, देखते हैं आउटपुट क्या आ रहा है। ओके, थोड़ा वाइजर थोड़ा ग्लिची मतलब दिख रहा है, बट तुम लोग को आइडिया मिल रहा है। ओके, यहाँ पे फॉलो कर रहे हो तो यार बता दो, क्योंकि यहाँ तक थोड़ा बेसिक्स कवर हुआ है। मैं स्टेट्स वगैरह पे अभी तक गया नहीं हूँ, तो मैं समझ तो गया रहेगा मैंने कि इमेज डाली है, उसे क्लिप किया है इस लोगो के अंदर, सॉरी एक सर्कल शेप के अंदर, और बैकग्राउंड पे ग्रेडियंट भी अप्लाई हो चुका है। तो लिख दो कुछ तो या थम्स अप कुछ भी कर दो ताकि मैं आगे थोड़ा प्रोसीड कर सकूँ। ओके थैंक यू। एक मिनट, डाउट है क्या? आई गेस इट इज ओके टू कीप, इज इट ओके टू कीप एज इम्पोर्ट इन द सेंस होम, मेरे को समझा नहीं। ओके, तो ये हो गया हमारा बेसिकली, हमने इसे डिजाइन तो कर लिया है। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे बाकी के कोडिंग पार्ट पे। तो अब हम जाते हैं कंपोजेबल्स पे। मेरा लैपटॉप बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है, तो लेट मी जस्ट प्रेजेंट ओनली वन विंडो अगेन। ठीक है, थोड़ा स्ट्रगल ऑफ रनिंग एंड्रॉयड स्टूडियो रहता है, तो थोड़ा बेयर करो मेरे साथ। थोड़ा फास्ट जाते हैं अभी हम लोग, बहुत स्लो हो जाएगा नहीं तो। स्टेट्स पे थोड़ा ज़्यादा टाइम स्पेंड करेंगे रादर देन दिस। ठीक है, इतना तो सबको समझ गया रहेगा। तो तुम्हें इतना तो समझ गया कि तुम्हें तुम्हारी इमेज की साइज को बढ़ाना है। ओके, तो इमेज की साइज को बढ़ाते हैं अब सीधे इसमें मॉडिफायर लगा के। ओके, चल रहा है मेरा एंड्रॉइड स्टूडियो। मॉडिफायर डॉट साइज देते हैं, इमेज की साइज को 200 dpi कर देते हैं डायरेक्टली बिना सोचे समझे। ठीक है, नेक्स्ट हमारे यूआई का पार्ट था द टेक्स्ट गूगल डेवलपर स्टूडेंट क्लब। ठीक है, उस पे जाते हैं सीधा, टेक्स्ट क्रिएट करते हैं, टेक्स्ट कंपोजेबल फटाक से, गूगल डेवलपर स्टूडेंट क्लब। और इसमें हम थोड़ी स्टाइलिंग दे देते हैं, स्टाइल में हम मटेरियल थीम का टाइपोग्राफी यूज करते हैं, प्री डिफाइंड रहती है, मैंने कल बोला था। फॉन्ट साइज अपनी ओवरराइड कर देते हैं, खुद की दे देते हैं 20 SP। ठीक है, नाउ द नेक्स्ट थिंग दैट इज लेफ्ट इज फॉन्ट वेट को बोल्ड कर देते हैं। ठीक है, हमारी नीचे की टेक्स्ट थी VJTI। ओके, तो अब VJTI पे जाते हैं। ओके, स्टाइल पे जाते हैं, इन द सेम थिंग आई जस्ट कॉपी पेस्ट दिस। इतना तो सबको समझ गया, इसमें मैं पूछने भी नहीं वाला क्या नहीं समझा। आगे जाते हैं, स्पेसर पे आते हैं, मॉडिफायर डॉट हाइट। अगेन मुझे थोड़ी गैप चाहिए मेरी टेक्स्ट फील्ड्स के बीच में। ठीक है, अब हम एक टेक्स्ट फील्ड का है ना, एक एब्स्ट्रैक्ट कंपोजेबल क्रिएट करते हैं। एब्स्ट्रैक्ट कंपोजेबल इन द सेंस ये छोटी छोटी कंपोजेबल्स थी, इन्हें तुम अगर एक इसमें डिफाइन करोगे तो रीडेबल हो जाता है, मतलब मैनेजेबल है। बट इट इज ऑलवेज रिकमेंडेड कि तुम्हारी जो भी कंपोजेबल्स है उसे बाहर अलग से डिफाइन करो और फिर अपनी वैल्यूज पास करो। मैं समझाता हूँ, ठीक है। तुम्हारे पास दो टेक्स्ट फील्ड्स थे वहाँ पे, यूजर नेम और पासवर्ड के, दोनों की अपनी एट्रीब्यूट्स थी, दोनों में कुछ ना कुछ अलग था। तो इसलिए पहले तो हम एक स्टैंडर्ड टेक्स्ट फील्ड का कंपोजेबल बनाते हैं, इधर ऊपर ही बनाते हैं इसके, प्रॉम्प्ट लॉगिन टेक्स्ट फील्ड।
टेक्स्ट फील्ड की एट्रीब्यूट्स को पहले देख लेते हैं, फिर हम आगे जाएंगे इसमें। तो टेक्स्ट फील्ड में तुम्हारी वैल्यू रहती है, वैल्यू रिप्रेजेंट्स तुम्हारी क्या आने वाली है टेक्स्ट फील्ड के अंदर। ऑन वैल्यू चेंज मतलब अगर तुम कुछ टाइप करते हो तो यूआई की स्टेट कैसे चेंज हो रही है, उधर क्या आउटपुट आना चाहिए वगैरह वगैरह। तो जो ऑन वैल्यू चेंज रहती है तुम्हारी एक लैमड़ा फंक्शन रहती है। लैमड़ा का सिंटेक्स अगर याद रहेगा डे वन से तो अच्छी बात है, नहीं रहेगा तो भी एटलीस्ट अभी के लिए फॉलो कर लो, ठीक है। तो तुम्हारी दो चीज़ तो तुम्हें चाहिए ये फंक्शन में, वैल्यू चाहिए तुम्हें बाहर से। मैं ऑन वैल्यू चेंज कोई तो एक बंदा लैमड़ा पास करना चाहिए, और ये जो ऑन वैल्यू चेंज है ना इसके अंदर हमेशा एक स्ट्रिंग आएगी पहले, तो वो स्ट्रिंग पास कर देते हैं। यूनिट यूनिट रिप्रेजेंट्स कि वो कुछ भी आउटपुट नहीं देगा, ये लैमड़ा का सिंटैक्स है, ठीक है। बेसिकली ये एक फंक्शन, लैमड़ा फंक्शन की तुम डेफिनेशन दे रहे हो यहाँ पे, कि जो ये ऑन वैल्यू चेंज है ना उसका रिटर्न टाइप एक लैमड़ा फंक्शन है, जिसमें जो हम पैरामीटर जो भी हम पास करेंगे लैमड़ा के अंदर वो एक स्ट्रिंग रहेगा और उसकी आउटपुट कुछ नहीं रहेगी, वो कुछ मुझे आउटपुट नहीं देगा, वो यूनिट है। फिर हम इसे यहाँ पे फिल कर देंगे ऑब्वियसली, ऑन वैल्यू चेंज मैं समझा दूंगा, थोड़ा सा बेयर करो इसके साथ कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ। फिर आगे जाके हम प्लेस होल्ड, एक मिनट आई एम सो सॉरी। तो हम आगे जाके प्लेस होल्डर पे जाएंगे। प्लेस होल्डर रिप्रेजेंट्स जो तुम्हारी ये थी ना, जस्ट अ मिनट, जो तुम्हारी ये होती है यूजर नेम और पासवर्ड, इसे प्लेस होल्डर बोलते हैं, इन्हें प्लेस होल्डर्स बोलते हैं। बेसिकली जब तुम कुछ टाइप नहीं करते तो तुम्हें एक लाइट ग्रेस टेक्स्ट चाहिए वहां पे नोटिफाई करने के लिए कि हाँ ये कुछ तो है यहाँ पे, हमें कुछ करना है, ठीक है। लेट्स गो बैक। ठीक है तो आगे जाते हैं। तो अब हम बेसिकली हमारी टेक्स्ट फील्ड को भरते जाएंगे, प्लेस होल्डर चाहिए रहेगा हमें, ठीक है। प्लेस होल्डर एक एट्रीब्यूट है यहाँ पे, प्लेस होल्डर ये भी एक ऑब्जर्व कर सकते हो, अगर तुम जब तुम टाइप करने हो तो ये दिखा रहा है कि एक लैमड़ा के अंदर एक लैमड़ा है, इन द सेंस जब तुम प्लेस होल्डर देते हो ना, मैं दिखाता हूँ तुम्हें, तो तुम ऐसे नहीं देते हो, आई समथिंग समथिंग, ये रॉन्ग सिंटैक्स है, एक्सप्रेशन इज अनयूज्ड। बेसिकली इसके अंदर तुम एक अलग लैम्बडा पास करना चाहते हो या एक अलग फंक्शन पास करना चाहते हो, और जो पास होगा वो एक कंपोजेबल रहेगा। बट हमें तो अभी करंटली हमारे मकसद से हमें मालूम है कि प्लेस होल्डर में एक टेक्स्ट ही आएगी, तो हम इसे प्री डिफाइन कर ही देते हैं यहाँ पे कि एक टेक्स्ट चाहिए मुझे, एंड जो टेक्स्ट रहेगा प्लेस होल्डर का वो हम बाहर से मंगा लेंगे, स्ट्रिंग टाइप का रहेगा। सो यहाँ प्लेस कर देंगे कि जो भी प्लेस होल्डर आएगी वैसे यहाँ प्लेस कर दो। ऑल्सो हम चाहते हैं कि हमारा सब कुछ सिंगल लाइन रहे, कोई भी मल्टीपल लाइन की इनपुट ना दे तो सिंगल लाइन ट्रू हो जाएगा। फिर तो तुम्हारी शेप आती है, तुमने वो इमेज में देखा रहेगा फिगमा कि मेरी शेप राउंडेड कॉर्नर थी, और एंड ये सबके लिए डिफॉल्ट थी, लाइक दोनों के लिए, दोनों जो मेरे टेक्स्ट फील्ड्स थे। तो मैं एक शेप करके दे देता हूँ, विच इज अ राउंडेड कॉर्नर शेप, उसकी रिटर्न टाइप, और मैं एक डिफॉल्ट वैल्यू दे देता हूँ, राउंडेड कॉर्नर शेप ऑफ हैविंग 20 dp, और इसमें भी मैं ये शेप ही पास कर दूंगा। नेक्स्ट थिंग दैट कम्स अप इज, व्हाट एम आई फॉरगेटिंग, कलर्स। कलर्स मुझे बेसिकली हार्ड कोड देनी पड़ेंगी क्योंकि उसे वहां पे डिफाइन करके कोई पॉइंट नहीं है कलर्स डॉट के टी में, तो मैं उसे यहाँ पे हार्ड कोडेड वैल्यूज दे देता हूँ कि मैं एक बैकग्राउंड कलर करके वेरिएबल जो पास करूंगा, कलर इज इक्वल्स टू कलर ऑफ, एंड वी हैव डिसाइड, पहले ही हमने ये डिजाइन करते थे हम देख लेते, तो मुझे उसकी वैल्यू मालूम है 0, 6, 4, ठीक है। ये कलर है अगर तुम देख सकते हो, तो ये बैकग्राउंड कलर है जिसकी मैंने डिफॉल्ट वैल्यू रख दी है। तो कलर्स में, कलर्स को इम्प्लीमेंट करने के लिए तुम्हें पहले ये यूज करना पड़ता है, टेक्स्ट फील्ड डिफॉल्ट डॉट टेक्स्ट फील्ड कलर्स
जब तुम अंदर जाओगे तो तुम्हें बैकग्राउंड कलर डालना है, फोकस्ड इंडिकेटर कलर, इन द सेंस जब तुमने उस पर क्लिक किया तो उसका क्या कलर होना चाहिए। मैं ट्रांसपेरेंट रखना चाहता हूँ क्योंकि मेरा यूआई उस तरीके से मैंने डिजाइन किया था कि उसमें कोई भी अलग कलर ना आए। अनफोकस्ड मतलब जब तुम हटा देते हो तुम्हें क्या, जब तुम अपना क्लिक उस पे से हटा देते हो तुम्हें क्या कलर चाहिए वो भी हम ट्रांसपेरेंट रखते हैं। डिसेबल्ड इंडिकेटर कलर इन द सेंस तुमने वो टेक्स्ट फील्ड को डिसेबल कर दिया, लाइक अभी तुम उसे यूज नहीं कर सकते हो, उसे भी हम ट्रांसपेरेंट ही रखते हैं। हमारा मेन काम खाली बैकग्राउंड कलर का था, ठीक है। अब हम आते हैं ट्रेलिंग आइकॉन पे। ट्रेलिंग आइकॉन थोड़ा इंपॉर्टेंट है। ट्रेलिंग आइकॉन बेसिकली जो तुम्हारे यू टेक्स्ट फील्ड्स के एंड में जो आइकॉन्स रहते हैं पासवर्ड के, वो ईमेल वाले, उन्हें ट्रेलिंग आइकॉन बोलते हैं। तो ट्रेलिंग आइकॉन का अगर तुम देखोगे तो वो भी सेम ही है। एक लैम्बडा के अंदर तुम्हें लैम्बडा, वो एक लैम्बडा फंक्शन है ट्रेलिंग आइकॉन, जिसके अंदर तुम्हें एक लैम्बडा फंक्शन पास करना है। और इसमें कंपल्शन ये है कि जो भी तुम पास करोगे वो एक ये होना चाहिए, क्या बोलते हैं अपना, कंपोजेबल होना चाहिए। तो उसकी जो हम पैरामीटर बनाएंगे ट्रेलिंग आइकॉन करके, उसमें हम पहले ही एक एनोटेशन देते हैं कि वो कंपोजेबल है एंड द रेस्ट ऑफ द सिंटैक्स रिमेन्स द सेम, कि भाई वो एक लैम्बडा रहेगी ट्रेलिंग आइकॉन जिसके अंदर एक लैम्बडा रहेगी। ये भी हो गया, शेप हो गया, बैकग्राउंड कलर हो गया। इसमें मैं डाल देता हूँ मेरा ट्रेलिंग आइकॉन का ऑब्जेक्ट। फिर मेरे पास लास्ट चीज बचती है विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन। विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन का मीनिंग ये है कि जब तुम तुम्हारी यूआई पे वो नहीं रहता है पासवर्ड, शो पासवर्ड वाला क्लिक करते हो, तो तुम्हारी यूआई का जो वो वैल्यू है, जो टेक्स्ट फील्ड का, यूआई का नहीं टेक्स्ट फील्ड का जो वैल्यू है, वो कैसे विजुअली ट्रांसफॉर्म होना चाहिए, तो उसे विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं। तो वो भी हम पास कर देंगे, डिफॉल्ट वैल्यू रख देंगे एक, सिंस हमें मोस्ट ऑफ द टाइम्स उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए अभी के लिए हम डिफॉल्ट वैल्यू रख देंगे कि नन, मुझे कोई ट्रांसफॉर्मेशन नहीं चाहिए। अगर हमें कुछ पास करना है अलग तो हम ओवरराइड कर सकते हैं। और फिर लास्ट एट्रीब्यूट मेरी हो गई विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन, इस विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन। अब बेसिकली तुम पूछोगे कि मैंने ये क्यों किया, मैंने एब्स्ट्रैक्ट कर दिया। अब जब मैं कोई भी नीचे टेक्स्ट फील्ड बनाऊंगा ना, तो मुझे इतना कोड बार बार नहीं लिखना है, इतना मुझे खाली ये फंक्शन को कॉल करना है और मैं उसमें अपनी जो भी वैल्यूज है जो मुझे चाहिए वो पास कर दूंगा और वो ऑटोमेटिकली ये क्रिएट करके दे देगा। एग्जाम्पल से थोड़ा ट्राई करते हैं। तो अब तुम्हारे पास थी पहले तो यूजर नेम, ठीक है, स्पेसर के बाद पहली थी तुम्हारी यूजर नेम। तो लॉग इन टेक्स्ट फील्ड पे जाते हैं। लॉग इन टेक्स्ट फील्ड मतलब जो मैंने ऊपर फंक्शन बनाई थी उसका नाम लॉग इन टेक्स्ट फील्ड था, ठीक है। उसे हम वैल्यू ऑन वैल्यू चेंज अभी के लिए एम्प्टी रखता हूँ, मैं स्टेट पे गया नहीं हूँ इसलिए। एंड आई डोंट नो व्हाई इज दिस, ठीक है। सेम एक और जब हम बनाएंगे दूसरा टेक्स्ट फील्ड, अभी के लिए मैं उसमें वैल्यूज एम्प्टी छोड़ रहा हूँ, मैं आऊंगा उस पर भी। मॉडिफायर डॉट हाइट, थोड़ा गैप रख देते दोनों के बीच में 30 dB का, या फिर वाई कीप एनी गैप बिटवीन दिस टू, ऊपर नीचे ही रख देते हैं, ठीक है। लॉग इन टेक्स्ट फील्ड, ठीक है। तो ये जो मैंने दो बनाई है, इसमें से एक यूजर नेम के लिए एक पासवर्ड के लिए, आई होप इधर तक सबको समझा रहेगा। ये टेक्स्ट फील्ड जब बन जाएंगी तो मैं इनके बीच में एक गैप रख दूंगा, ठीक है, 30 dB का। उसके बाद एक बटन बना देंगे, बटन बनाएंगे एक हम, बटन का ऑन क्लिक का काम रहेगा। तो मैंने स्टेट नहीं बनाई है ना अभी तक, तो ठीक है बटन बना के रख देता हूँ। एटलीस्ट बटन का टेक्स्ट डिफाइन कर देता हूँ मैं, बटन जो पहली, बटन का टेक्स्ट डिफाइन करना मतलब बटन के अंदर क्या लिखा है। तो पहला बटन तो अपना लॉगिन रहेगा, तो लॉगिन लिख देते हैं। एंड देन हम अपना जो नेक्स्ट बटन है, एक मिनट, जो नेक्स्ट बटन है से हम रजिस्टर के लिए यूज कर देंगे, लाइक इफ यू आर न्यू टू दिस रजिस्टर, न्यू टू दिस स्लैश एन, स्लैश एन मतलब न्यू लाइन रजिस्टर। ये तुमने तुम्हारी कंपोनेंट्स तो डिफाइन कर दी, लेकिन अभी एरर देगा क्योंकि हमने कोई वैल्यू पास नहीं की है। तो अब आते हैं स्टेट पे। इधर तक तो सबने फॉलो किया रहेगा, अज्यूम कर रहा हूँ, चैट में या कुछ भी थम्सअप लिख दो।
क्या हो गया यार? ओके, अंबुजा इज फॉलोइंग, सिर्फ हाँ बोलने के लिए मत बोलो यार, डाउट है तो बिंदास पूछो। दिस वर्कशॉप इज सपोज टू बी वेरी डिटेल्ड, और अच्छे प्रैक्टिसेस हम जितना चाहे जितना ट्राई कर सके उतना सिखाने का ट्राई करेंगे। चलो अभी एक ने बोला मज्यूमिंग, सबको समझ गया रहेगा, तो मैं तो आगे जाता हूँ। ठीक है, अब हम आते हैं स्टेट पे। अब तुम्हें कल याद रहेगा तो तुम्हें स्टेट डिफाइन करनी पड़ती है, ठीक है? स्टेट डिफाइन करनी पड़ती है इन द सेंस जो तुम्हारी यूजर नेम जो तुम डालोगे, याद है तुम्हें रिमेम्बर वगैरह बोल रहा था मैं कल, रिमेम्बर म्यूटेबल स्टेट, तो उसी से स्टार्ट करते हैं। पहले तो एक हमारी यूजर नेम की स्टेट रहेगी, तो यूजर नेम करके बना देता हूँ मैं। यूजर नेम इज रिमेम्बर, इनिशियली इट इज एन एम्प्टी स्ट्रिंग, कुछ नहीं, एक ब्लैंक स्ट्रिंग है। सेम गोज फॉर पासवर्ड, रिमेम्बर स्टेट ऑफ, एम्प्टी रहेगा, हम एक स्ट्रिंग भी अज्यूम कर रहे हैं दोनों को, ठीक है? तो अब मालूम है इधर का तो मुझे मिल गया लॉग इन टेक्स्ट फील्ड का, ये मेरा यूजर नेम वाला टेक्स्ट फील्ड है, यूजर नेम पासवर्ड। तो वैल्यू रहेगी मेरी, वो यूजर नेम की वैल्यू रहेगी जो ऊपर मैंने स्टेट बनाया उसका। ऑन वैल्यू चेंज मैं एक लैम्बडा पास कर रहा हूँ, जैसा मैंने ऊपर डिफाइन किया था इसमें कि ऑन वैल्यू चेंज एक लैम्बडा रहेगी, तो मैं ऑन वैल्यू चेंज एक लैम्बडा पास कर रहा हूँ जिसमें मैं एक स्ट्रिंग दूंगा। और मैं ऑन वैल्यू चेंज ये चाहता हूँ, थोड़ा इंपॉर्टेंट है इधर ध्यान देना, ऑन वैल्यू चेंज मैं ये चाहता हूँ कि जब भी मैं उसकी स्टेट चेंज करूंगा ना, मैं कुछ भी टाइप करूंगा, तो जो मेरी यूजर नेम की वैल्यू है उसमें ये स्ट्रिंग आ जाए। एक सेकेंड, मैं इधर टाइप कर देता हूँ, दूसरा नाम भी दे सकते हो, लैम्बडा का सिंटैक्स है। तो बेसिकली तुम चाहते हो कि जो यूजर नेम की वैल्यू है ना, मैं कैसे समझाऊँ इजी वे में, हाँ आई थिंक बेटर एक्सप्लेनेशन ये रहेगा कि ये जो इट है ना, इट ये रिप्रेजेंट करता है कि तुम अभी क्या टाइप कर रहे हो तुम्हारे टेक्स्ट फील्ड में, ठीक है? समझो तुमने ए टाइप किया, तो तुम चाहते हो कि जो तुम्हारी यूजर नेम की वैल्यू इनिशियली जो ये एम्प्टी थी ना, वो एम्प्टी से ए हो जाए, यूआई तुम्हारा रिकम्पोज हो जाए, और जब अगली बार यूआई प्रिंट होके आता है, रेंडर होके आता है, री रेंडर होके, तो उधर ए रहे, ठीक है? तो यूजर नेम की जो वैल्यू होगी ना वो एट हो जाए, ठीक है? एट इन द सेंस ये है जो इधर पास हो रही है, और मैं उसके लिए तुम्हारे लिए नया लाइक नाम लिख रहा था, तुम इसे नया नाम दे सकते हो, लैम्बडा में ये एक फंक्शनैलिटी है, इंस्टेड ऑफ कॉलिंग इट इट यू कैन कॉल इट न्यू यूजर नेम, तुम्हारी मर्जी है। न्यू यूजर नेम जो आएगा ना वो पास हो जाएगा यूजर नेम, तो यूजर नेम की वैल्यू चेंज होती जाएगी जैसे जैसे तुम्हारा स्टेट चेंज होता जाएगा, जैसे जैसे तुम टाइप करोगे, तुमने ए टाइप किया तो यूजर नेम की जो वैल्यू है उसमें उसमें ए स्टोर हो जाएगी, बी किया ए बी मतलब ए और बी टाइप किया एक साथ, ए बी स्टोर हो जाएगी, ऐसे रहता है, ठीक है? प्लेस होल्डर पे आते हैं, प्लेस होल्डर मतलब मैंने कहा था तो सिंपल सी चीज है, इसमें तो यूजर नेम ही डाल दो, ठीक है? अब तुम्हारे पास बचता गया ट्रेलिंग आइकॉन, ट्रेलिंग आइकॉन बहुत सिंपल है, मुझे इसमें कुछ चाहिए नहीं, यूजर नेम का कोई ट्रेलिंग आइकॉन में कोई स्पेशल चीज नहीं है, मुझे एक इंसान दिखाना है उसमें, तो बेटर वे वुड बी कि आइकॉन्स डॉट डिफॉल्ट डॉट पर्सन। ओके, एक आदमी का छोटा सा आइकॉन रहता है वो आ जाएगा, कंटेंट डिस्क्रिप्शन तुम कुछ भी देते हो, तुम नल भी दे सकते हो, तुम्हारे अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं नल लिख देता हूँ इधर, ठीक है? तो ये तुम्हारी हो गई इसकी एटलीस्ट यूजर नेम की। पासवर्ड पे आते हैं, पासवर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमें वो फीचर डालना है जब तुम बटन पे क्लिक करते हो ना, तो तुम्हारी यूआई विजिबल हो, सॉरी यूआई नहीं, तुम्हारी जो भी पासवर्ड है वो विजिबल हो, और फिर जब तुम वापस क्लिक करोगे तो ना हो। तो पहले तो स्टार्ट करते हैं बेसिक से, वैल्यू क्या रहेगी, वैल्यू इन द सेंस जो टेक्स्ट फील्ड में जो जो भी टेक्स्ट है तुम्हारा उसकी क्या वैल्यू रहेगी, तो उसकी वैल्यू रहेगी जो पासवर्ड की वैल्यू है, पासवर्ड तुम्हारा ये स्टेट है, ठीक है? विच इज एन एम्प्टी स्ट्रिंग, तो करंटली तुम्हारा स्टार्टिंग में तो एक एम्प्टी टेक्स्ट फील्ड रहेगा। ऑन वैल्यू चेंज सेम चीज, मैं चाहता हूँ कि भाई मैं चाहता हूँ कि मैं जो भी टाइप कर रहा हूँ ना वो पासवर्ड की वैल्यू में स्टोर हो जाए, तो पासवर्ड डॉट वैल्यू जो है वो एट हो जाए, ठीक है? ये भी हो गया। प्लेस होल्डर में मैं चाहता हूँ कि पासवर्ड रहे। अब आते हैं ट्रेलिंग आइकॉन पे, मतलब पासवर्ड थोड़ा इसमें कॉम्प्लिकेटेड है। अब तुम चाहते हो कि तुम्हारी जो ट्रेलिंग आइकॉन है ना, हमारी ट्रेलिंग आइकॉन रहे एक आंख वाली जो रहती है पासवर्ड आए, और वो विजिबल हो तो आंख लाइक ओपन दिखे, एंड अगर ना विजिबल हो तो शट आए, वो जो क्रॉस रहता है आंख पे वैसा हो, ठीक है? एंड उसके साथ साथ तुम ये भी चाहते हो कि तुम्हारी विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन हो पासवर्ड की, कि
कि तुम्हारा पासवर्ड का जो है वो डॉट डॉट दिखे, या पासवर्ड अगर तुमने शो किया तो पूरा दिखे, अगर नॉट शो किया तो ना दिखे, ठीक है। तो अब हम पहले तो उसके बारे में सोचते हैं। तो उसके लिए बेसिकली हमें एक आइकॉन, नहीं एक आइकॉन बटन लगेगा, या फिर रादर देन दैट पहले हम एक स्टेट डिफाइन कर देते हैं। ये जो स्टेट मैं डिफाइन कर रहा हूँ ना, ये बेसिकली मुझे ये बताएगी कि मेरा पासवर्ड विजिबल है कि नहीं, ठीक है। एंड ये भी एक म्यूटेबल स्टेट ही रखेंगे, हैविंग द वैल्यू फॉल्स, ठीक है, सिर्फ फॉल्स रख देंगे ओरिजिनली। और हम एक आइकन के लिए भी एक वैल्यू डिफाइन कर देंगे, थोड़ा इजी करने के लिए, कि भाई अगर इफ मेरी पासवर्ड विजिबिलिटी सेट टू ट्रू, राइट, अगर मेरी पासवर्ड विजिबिलिटी की वैल्यू ट्रू है, जो मेरी आइकन है ना, आइकन की जो आईडी है जो मैंने यहाँ पे डिफाइन की थी, एक सेकंड दिखा देता हूँ, जो ये जो आईडी है तुम्हारी, ठीक है, इसकी वैल्यू अगर तुम्हारी, ये मैं जब तुम प्रैक्टिस करोगे तब तुम्हें मालूम पड़ेगा ये आइकॉन्स का लोकेशन। अभी के लिए तुम बस देख लो ये ड्रॉएबल डॉट, एक सेकेंड, आर डॉट drawable dot, I don't know where is it, R, आने दो, टाइम जाता है उसे लोड होने में। ओके डॉट drawable dot, ये जो है ना डिजाइन अंडर स्कोर आईसी अंडर स्कोर विजिबिलिटी, ये तुम्हारी आंख की लोगो है, ठीक है। ये देखो यहाँ तुम देख सकते हो, ये आ गई तुम्हारी आंख की लोगो। तो अगर इसका बेसिक मीनिंग ये कि अगर तुम्हारी पासवर्ड विजिबिलिटी को हमने ट्रू सेट कर दिया कि भाई विजिबल है, तो भाई ये आँख की आइकॉन भी रहे, मतलब कि भाई दिख रहा है मुझे, ठीक है, मुझे पासवर्ड मेरा दिख रहा है मैंने क्या रखा है। अगर एल्स, मतलब अगर ये फॉल्स है, तो तुम चाहते हो कि जो पेंटर रिसोर्स है, यहाँ से कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, जो वैल्यू है ना वो ऑफ हो जाए, लाइक डिजाइन अंडर स्कोर आई सी विजिबिलिटी अंडर स्कोर ऑफ, ठीक है, ऑफ इन द सेंस ये तुम जो देख रहे हो वो, ये तुम्हारी आंख बंद होने वाला वो सिंबल है। मैंने अभी वापस समझा दिया, तो मैंने एक पासवर्ड विजिबिलिटी करके स्टेट बनाई है जो बेसिकली मेरे को ये बताती है कि मेरी पासवर्ड विजिबल है कि नहीं, और मैंने उसके अकॉर्डिंगली ये आइकॉन को भी ऑल्टर करने का सोचा है कि अगर मेरी पासवर्ड विजिबल है तो भाई हाँ ये वाले आइकॉन दिखा दो, अगर पासवर्ड विजिबल नहीं है तो ये वाले आइकॉन दिखा दो, ठीक है। अब हम नीचे जाते हैं हमारे इस पे ट्रेलिंग आइकॉन पे, तो जो तुम्हारा ट्रेलिंग आइकॉन है ना वो एक सिंपली आइकॉन नहीं रहेगा, वो क्लिकेबल होना चाहिए, तो वो एक आइकॉन बटन रहेगा, ठीक है, आइकॉन बटन, आइकॉन बटन रहेगा। और तुम चाहते हो कि व्हेनेवर यू क्लिक ऑन दैट आइकॉन बटन पासवर्ड विजिबिलिटी का वैल्यू चेंजेस, तो जो तुम्हारी पासवर्ड विजिबिलिटी की जो वैल्यू है ना वो उसकी पुरानी वैल्यू से उल्टी हो जाए। पासवर्ड विजिबिलिटी डॉट वैल्यू नॉट, इसका मीनिंग बता दो, अगर पहले ट्रू है तो वो नॉट ट्रू हो जाए, दैट इज फॉल्स, अगर वो फॉल्स है तो नॉट फॉल्स हो जाए, दैट इज ट्रू। इसका मतलब बेसिकली अगर तुम दबा रहे हो वो आइकॉन पे, वो आंख की आइकॉन पे, तो पासवर्ड विजिबिलिटी फॉल्स हो जाए अगर पहले ट्रू थी, तो अगर पहले फॉल्स थी तो ट्रू हो जाए। ऐसे हम स्विच कर रहे हैं, पासवर्ड विजिबिलिटी की वैल्यू को चेंज कर रहे हैं। फिर हम चाहते हैं कि आइकॉन बटन के अंदर जो हमें आइकॉन रहे, जो हमें आइकॉन चाहिए एक्चुअली, उसके लिए हम रखते हैं हमारे पेंटर रिसोर्स जो हमने ऊपर डिफाइन किए थे। ऐसे मैं यहाँ पे कोई तो वैल्यू पास कर देता हूँ, ठीक है। और ये जो देखो यहाँ पे मैंने पेंटर रिसोर्स ही डिफाइन किया ना टेक्निकली मेरी वैल आइकॉन में, तो मैं इसे यहीं पे कॉल कर देता हूँ। समझ रहा है, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन समझोगे तो अच्छा है, ये बहुत अच्छी चीज़ है मतलब समझने के लिए। अंबुजा ओम है यार, थोड़े बहुत एक्टिव व्यूअर्स है, अगर तुम्हें फास्ट लगा तो मुझे बताओ, क्योंकि ये इजी है बट हाँ समझने में थोड़ा डिफिकल्ट है। मैं रुका हूँ 2 मिनट के लिए। ओके समझ रहा है, ओके फाइन फाइन फाइन, चलो फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। तो समझ गया रहेगा, मैं बेसिकली स्टेट के हिस्से खेल रहा हूँ मेरे आइकॉन्स के साथ। अब मैं ऑल्सो ये भी चाहता हूँ कि जो मेरी विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन थी, जो मैंने इसे डिफॉल्ट बना दी थी नन, ठीक है, मैं चाहता था कि भाई डिफॉल्ट तो कोई विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन ना हो किसी भी टेक्स्ट में, बट मैं चाहता हूँ कि पासवर्ड में हो, भाई पासवर्ड में तो चाहिए ना मुझे, पासवर्ड की जो डॉट डॉट है वो वाली चीजें दिखे, तो उसे हम यहाँ पे पास कर देते हैं कॉमा डाल के। हम ओवरराइड कर रहे हैं हमारी ओरिजिनल वैल्यू को, और हम उसमें भी ये डालते हैं कि भाई इफ अगर मेरी पासवर्ड विजिबिलिटी की जो वैल्यू है वो ट्रू है, तो भाई जो मेरा पासवर्ड है ना वो दिखे,
मतलब कोई भी विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन ना हो उसमें, बट अगर समझो, पर समझो कि मेरी पासवर्ड विजिबिलिटी की वैल्यू फॉल्स है, दैट मीन्स अगर ट्रू नहीं है तो फॉल्स ऑब्वियसली, तो मैं चाहता हूँ कि विजुअल, आई थिंक पासवर्ड विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन इट वॉज कॉल्ड, यस पासवर्ड विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए। ये एक फंक्शन है, इसमें बेसिकली तुम्हारी जो भी टेक्स्ट है ना टेक्स्ट फील्ड में, वो डॉट डॉट हो जाती है, जो अपनी पासवर्ड की सिंबल रहती है वैसी। ठीक है, मैं इसे डेमोन्स्ट्रेट करता हूँ थोड़ी देर में, मुझे कंप्लीट करने दो पहले। ठीक है, एंड देन विल गो कंप्लीट द बटन। बटन पे सिंपल सा लॉजिक है कि भाई ऐसा, अब तुम चाहते हो थोड़ी कंस्ट्रेंट भी सेट हो ना, कि ऐसा नहीं भाई किसी ने कुछ भी इनपुट दे दिया और वो आगे चला जाए। तो यहाँ पे सिंपल इफ वाला कंडीशन लगा देते हैं कि भाई अगर यूजर नेम की वैल्यू एम्प्टी है, इज इक्वल्स टू एम्प्टी, ऑल्सो पासवर्ड की जो वैल्यू है वो इज इक्वल्स टू एम्प्टी है, तुम चाहते हो कि एक टोस्ट अपियर हो। टोस्ट मतलब जो छोटे से, तुमने वो नहीं देखा है जब तुम मोबाइल पे पीछे जाते हो तो प्रेस बैक अगेन टू एग्जिट, ऐसा नीचे से एक छोटू सा पॉपअप आता है, उसे टोस्ट बोलते हैं। ठीक है, अब टोस्ट को क्या क्या चाहिए रहता है, कॉन्टेक्स्ट चाहिए रहता है। कॉन्टेक्स्ट मतलब उसे उसके करंट जो स्टेज पे जो है उसका एप्लीकेशन, उसकी उसे कॉन्टेक्स्ट चाहिए, उसकी स्टेट चाहिए, मतलब उसे चाहिए कि क्या स्टेट है मेरे ऐप की, तो उसे कॉन्टेक्स्ट चाहिए, उसे टेक्स्ट चाहिए और उसे ड्यूरेशन चाहिए। तो कॉन्टेक्स्ट की वैल्यू को डिफाइन करते हैं। ये चीजें तुम ज्यादा डीप में मत समझो, क्योंकि ये ऑनेस्टली हम में से किसी ने भी इतनी सोची नहीं थी। बेसिक आइडिया समझ लो कि कॉन्टेक्स्ट का मीनिंग क्या रहता है, और तुम हमेशा करंट कॉन्टेक्स्ट देते हो। तुम कॉन्टेक्स्ट दे दोगे उसे, जो तुम्हारी वैल्यू तुमने ऊपर बनाई, तुम तुम्हारे टेक्स्ट दे दोगे कि एम्प्टी फील्ड्स नॉट अलाउड, एंड तुम्हारी तुम ड्यूरेशन दे दोगे, एक सेकेंड, आई डोंट थिंक सो विजिबल है, ठीक है, तुम्हारी एम्प्टी फील्ड्स दे दोगे पोस्ट, आई थिंक इट वाज ड्यूरेशन समथिंग, आई कांट रिमेम्बर, या इट वाज ड्यूरेशन पोस्ट, बट हाँ लेंथ अंडरस्कोर शॉर्ट। एंड ये हमेशा याद रखना डॉट शो, ठीक है, अगर ये तुम डॉट शो यूज नहीं करोगे ना तो ये टोस्ट अपियर होगा ही नहीं कभी। तो इसमें तुमने क्या कर दिया कि अगर तुम तुम्हारी एम्प्टी वैल्यू पास करते हो लॉग इन पे क्लिक कर देते हो, तो एक टोस्ट अपियर होगा कि भाई एम्प्टी फील्ड्स नॉट अलाउड। एल्स अगर सब कुछ बराबर है, लाइक वैल्यू एग्जिस्ट करती है, जैसा आप बैक एंड पे आ जाते हैं, अब तुम चाहते हो कि तुम्हारी लॉग इन इवेंट कॉल हो, ठीक है, बैक एंड पे, अगर तुम्हें याद रहेगा, अगर तुम्हें याद रहेगा बैक एंड पे तुम्हारी ये वाली इवेंट कॉल हो, जिसमें हम एक स्टूडेंट पास करेंगे और रिपोजिटरी में वो वैलिडेट करेगा कि भाई कंटेन करता है कि नहीं मेरी लिस्ट में, ठीक है। व्यू मॉडल में क्या सीन है, व्यू मॉडल में तुम्हारा सब सील्ड क्लासेस के थ्रू ही है, हैंडल इनपुट फंक्शन को कॉल करेंगे, हैंडल इनपुट फंक्शन का इवेंट डॉट लॉग इन इसे ऑल्टर करता है सक्सेसफुल लॉग इन को, ठीक है। तो पहले तो हम सीधे कोड करते हैं, फिर थोड़ा समझने का ट्राई करेंगे। तो मी क्लोज ऑल दिस एल्स, तो व्यू मॉडल डॉट हैंडल इनपुट फंक्शन को कॉल करेंगे, उसमें वी आर पासिंग एन इवेंट डॉट, सॉरी डॉट लॉग इन इवेंट है मेरा, अगर अगर नहीं सॉरी रॉन्ग वर्ड, स्टूडेंट क्रिएट करते हैं, स्टूडेंट में हम यूजर नेम में उसकी जो हमने जो भी स्टेट डिफाइन की है उसकी वैल्यू पास कर देंगे, पासवर्ड डिफाइन किए है इसकी वैल्यू पास कर देंगे। ये होने के बाद ठीक है, ये अगर ये जैसी इसने इस फंक्शन को कॉल किया ना, व्यू मॉडल में तुम जाओगे तो तुम देखोगे जैसी ये फंक्शन कॉल होती है, जैसी ये इवेंट का कुछ भी होता है ना, तो ये इसकी वैल्यू को चेंज करता है सक्सेसफुल लॉग इन की। तो इंस्टेड ऑफ, एक सेकेंड, इंस्टेड ऑफ वी एक्सेसिंग दिस, मतलब हमें इंस्टेड ऑफ इसके आउटपुट के, इसके आउटपुट को छोड़ के हम इसकी स्टेट्स को रीड करते हैं, यही काम रहता है एब्स्ट्रैक्शन का। हम एब्स्ट्रैक्ट कर देते हैं एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन को, हमें हमारा जो यूआई है उसे खाली स्टेट से मतलब है, और ये स्टेट अपडेट हो चुकी है आफ्टर कॉलिंग दिस फंक्शन। तो हम हमारा नेक्स्ट लाइन ऑफ कोड लिखते हैं इसके आगे, इफ यू मॉडल जो है उसका सक्सेसफुल लॉग इन ट्रू है, मतलब ये जो वैल्यू है, अगर ये रिपोजिटरी वैलिडेट स्टूडेंट, और मतलब वैलिडेट स्टूडेंट मतलब बेसिकली वो चेक करता है कि क्या वो एग्जिस्ट करता है कि नहीं डेटा सोर्स में, अगर एग्जिस्ट करता है तो सक्सेसफुल लॉगिन की वैल्यू ट्रू सेट हो जाएगी। तो हम इधर आते हैं, अगर तुम्हारी ट्रू है मतलब एग्जिस्ट करती है, तो तुम नेविगेट करना चाहोगे टू द होम स्क्रीन, मतलब तुम्हारा फर्स्ट पेज। अगर ऐसा नहीं है कि मतलब नहीं है, मतलब तुम्हारी वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती डेटा सोर्स में, तो तुम चाहते हो
कि तुम्हारी जो टोस्ट है एग्जैक्ट सेम चीज कॉपी पेस्ट कर देते हैं फटाक से। वापिस से एक टोस्ट आए, वो टोस्ट आए एंड यहाँ पे लिखो तुम इंस्टेड ऑफ एम्प्टी फील्ड्स नॉट अलाउड इनवैलिड क्रेडेंशियल्स। हो जाए हम चाहते हो कि जो तुम्हारी ऊपर टेक्स्ट फील्ड में जो वैल्यू है ना वो भी रीसेट हो जाए, तो हम यहाँ पे उसे रीसेट कर देंगे फिर से कि भाई उसे एम्प्टी स्ट्रिंग कर दो, उसे एम्प्टी स्ट्रिंग कर दो। ये होने के बाद इतना हमारा काम हो चुका है, पर अभी भी हम चाहते हैं कि थोड़ा कलर वलर दे, राइट। एक कलर दे देते हैं। अब कलर के लिए यहाँ पे भी मैंने हार्ड कोड वैल्यू यूज की। एक मिनट, व्हाई इज इट शोइंग एरर। हाँ सॉरी, यहाँ पे कलर डिफाइन करते हैं, सेम चीज है जैसे टेक्स्ट फील्ड डिफॉल्ट्स को हमने कॉल किया था वैसे ही बटन डिफॉल्ट डॉट बटन कलर्स। इसमें हम एक बैकग्राउंड कलर पास कर देते हैं, हार्ड कोडेड वैल्यू मैंने नोट पैड पर रखी है, एक मिनट इधर। ठीक है, यहाँ पे हार्ड कोडेड वैल्यू पास करके टेक्स्ट लॉग इन कर देते हैं वगैरह वगैरह। ठीक है, अब हमारा जो है रजिस्टर, अगर समझो कि भाई यूजर से नहीं हो रहा है कुछ भी, भाई उससे हो ही नहीं रहा है लॉग इन, तो हम चाहते हैं कि वो नेविगेट कर दे रजिस्टर पेज, रजिस्ट्रेशन पेज पे नेविगेट कर दें। एंड उसके लिए भी हम लोग सेम एट्रीब्यूट्स रखेंगे कलर की, इसलिए फटाक से यहीं पे कॉपी पेस्ट करते हैं। तो मेरा लॉगिन स्क्रीन मुझे जितना लग रहा है कंप्लीट हो चुका है। एक बार इसे रन कर देते हैं थोड़ा फटाक से, मेरा वाइजर ऑन करके। ओके, लेट मी स्क्रीन शेयर दिस वाइजर ओनली। ठीक है, दिख रहा रहेगा। अब मैं एंड्रॉयड स्टूडियो से मेरी ऐप को रीरन करता हूँ, देखते हैं भाई क्या आउटपुट आता है। ठीक है, तो जैसा देखा हमने, हमने ये सब बना दिया है। थोड़ा टाइप कर रहा हूँ मैं अपने मोबाइल पे, तुम्हें आउटपुट आएगी कि मैं कुछ भी टाइप कर रहा हूँ वो सेव हो रही है, मैं डिलीट कर सकता हूँ, मैं पासवर्ड को भी टाइप कर सकता हूँ और उसकी विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन तुम्हें दिखा देता हूँ। आई डोंट नो व्हाई कीबोर्ड इज ओवर शैडोइंग दिस, यप यू कैन सी इट। अब मैं ऐसे ऐसे करूँगा तो देखो विजुअल ट्रांसफॉर्मेशन भी हो रहा है मेरे पासवर्ड का। ये ऑन क्लिक पे जो आइकॉन की शेप बदल रही है, ये सब स्टेट का कमाल है। इसलिए मैंने कल सिखाते टाइम इतना स्ट्रेस किया था कि स्टेट बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड सिंस हमने नेविगेशन को अभी इंप्लीमेंट नहीं किया तो आई कॉन्ट क्लिक ऑन दिस बटन्स, क्योंकि फिर वो क्रैश हो जाएगा लॉग इन और रजिस्टर पे। तो अभी के लिए इसे इतना छोड़ते हैं एंड आगे जाते हैं अपन रजिस्ट्रेशन पेज पे। ठीक है, रजिस्ट्रेशन पेज टू बी ऑनेस्ट सेम ही रहने वाला है, तो उस पर ज़्यादा तो हम ये नहीं करेंगे, दिमाग नहीं लगाएंगे अपना। लेट मी जस्ट स्क्रीन शेयर माई एंड्रॉयड स्टूडियो अगेन। आई गेस इतना तो समझा रहेगा यार अंबुजा एंड ऑल, थोड़ा इंटरेक्ट कर लो, बता दो तुम्हें समझ गया रहेगा तो। थोड़ा फास्ट एंड कंफ्यूजिंग होता है, लेकिन तुम जितना एक्सप्लोर खुद से करोगे उतना तुम्हारे लिए अच्छा है। प्रियंश, एक क्वेश्चन आया कि व्हाट इज लेंथ अंडरस्कोर शॉर्ट फॉर? क्या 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 सुनता नहीं? व्हाट इज लेंथ अंडरस्कोर शॉर्ट फॉर? लेंथ अंडरस्कोर शॉर्ट इज लाइक एन इनम डिफाइंड है, वो तुम्हारी टोस्ट की लेंथ है कि वो कितनी देर के लिए आए। ये देखो डिफाइंड वेरिएबल्स है, इसमें तुम कुछ कर नहीं सकते हो, समझने का ऑनेस्टली इतना जरूरत नहीं है। ये तुम्हारी लेंथ अंडरस्कोर शॉर्ट बेसिकली वेरिएबल्स है टोस्ट की खुद की डिफाइंड टाइमिंग लेंथ है। तो टोस्ट डॉट लेंथ अंडरस्कोर शॉर्ट हो गया, लेंथ अंडरस्कोर लॉन्ग हो गया, कि कितने ड्यूरेशन के लिए तुम चाहते हो तुम्हारी टोस्ट स्क्रीन पर रहे। अभी जब थोड़ा इनपुट वगैरह आ जाएगा ना तब देखते हैं, थोड़ा मतलब नेविगेशन एक बार कनेक्ट हो गया ना तब तुम्हें समझ जाएगा कि हम क्या दिखा रहे थे और क्या पॉइंट था। सिंस अभी नेविगेशन वगैरह हमने लिखा नहीं है, इसलिए थोड़ा थोड़ा सा पेशेंस रखो। एंड फॉर लेंथ अंडरस्कोर श्योर इट्स जस्ट अ ड्यूरेशन थिंग, फॉर कितने देर के लिए तेरा टोस्ट दिखना चाहिए। ठीक है, अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं फटाक से। लॉग इन स्क्रीन के बाद विल बी क्रिएटिंग ना रजिस्टर स्क्रीन।
लेट अस एट द सेम टाइम होम स्क्रीन भी क्रिएट कर देते हैं, ठीक है। फेयरली इजी रहेगा, रजिस्टर स्क्रीन में कुछ नहीं करना, सब कुछ एग्जैक्ट सेम टू सेम कॉपी पेस्ट करना है, होम स्क्रीन बटन्स को चेंज करना पड़ेगा और कुछ भी नहीं, बाकी सब कुछ सेम है। तो इंस्टेड ऑफ ये जो तुम्हारी कंपोजेबल फंक्शन है लॉग इन टेक्स्ट फील, ये तुम कहीं से भी कॉल कर सकते हो, उसकी जगह तुम खाली इसे कॉपी पेस्ट कर दो, थोड़े एरर्स आएंगे स्टार्टिंग में लेकिन उसे कवर अप करेंगे। ओके रजिस्टर स्क्रीन हैंग हो रहा यार। ओके इसका नाम बदल देते हैं रजिस्टर पेज पे, एरर्स चले जाएंगे एज फार एज आई नो। यप सेम चीज़ है, सब कुछ सेम ही है, कुछ अलग नहीं है, बस तुम्हारी जो व्यू मॉडल की इवेंट है ना वो चेंज हो जाएगी और तुम्हारा बटन चेंज हो जाएगा। तो पहले तो हम एक बटन पे जाते हैं, लॉगिन बटन को डिलीट कर देते हैं कि मुझे टोस्ट अभी भी चाहिए, तो मैं लॉगिन को एटलीस्ट डिलीट कर देता हूँ। रजिस्टर पे जाते हैं एंड इसकी टेक्स्ट बदल देते हैं, रजिस्टर एंड ऑन क्लिक पे है ना, हम सेम चीज चाहते हैं कि भाई व्यू मॉडल का जो तुम्हारा हैंडल इनपुट इवेंट था उसमें तुम्हारी रजिस्टर इवेंट कॉल हो। एंड अरे इसमें हम लोग ने एक चीज मिस कर दी थी, आई डोंट नो व्हाई आई मिस्ड इट। जस्ट अ मिनट, थोड़ा सा लैगी हो रहा है मेरा डिवाइस। तो फिर इसमें हमने मिस ये किया, इधर लिखते टाइम हमें सेम चेक्स लगाने पड़ेंगे, यूजर नेम की जो वैल्यू है अगर वो एम्प्टी है, या फिर पासवर्ड की जो वैल्यू है अगर वो भी एम्प्टी है तो गेट पोस्ट दे दो, पोस्ट डॉट मेक टेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट ऊपर ही पड़ी हुई है तुम्हारी, टेक्स्ट तुम्हारा एम्प्टी फील्ड नॉट अलाउड। एंड आई गेस हाँ ड्यूरेशन शॉर्ट, इस पर अभी ध्यान देने का ऑनेस्टली जरूरत नहीं क्योंकि ऑलमोस्ट सेम ही है, तो इसे मैं फटाक से मैं भी बिना एक्सप्लेन किए कर रहा हूँ, कुछ भी अलग नहीं, हम खाली बटन को चेंज कर रहे हैं, ठीक है। अगर तुम्हारी एम्प्टी है तो तुम ये कर दोगे, अगर एम्प्टी नहीं है तो मेल्स पार्ट में तुम्हारा यही चीज़ कॉल कर दोगे कि भाई हैंडल कर लो तुम्हारी रजिस्टर इवेंट को व्यू मॉडल के मदद से। तो अब हम इवेंट्स डॉट रजिस्टर में आ गए, उसमें हम एक स्टूडेंट पास करेंगे जिसकी जो यूजर नेम वैल्यू रहेगी वो यूजर नेम डॉट वैल्यू रहेगी, पासवर्ड डॉट वैल्यू, ठीक है सब कुछ हो गया। एंड आफ्टर रजिस्टरिंग यू आर बेसिकली, तुमने रजिस्टर कर दिया तो एक तरीके से तुमने लॉग इन भी कर ही दिया है ना, तो तुम चाहते हो कि तुम नेविगेट हो जाओ सेल्स पार्ट के अंदर ही, तुम नेविगेट हो जाओ, व्हाई एम आई राइटिंग दिस, नेविगेट हो जाओ होम पेज अगेन आफ्टर रजिस्टरिंग, ठीक है। सब कलर डिफॉल्ट सब कुछ सेम है, सब कुछ वही है, ठीक है सब कुछ बराबर है, एक ऐड कर देते हैं थोड़ा इफेक्ट। रजिस्टर स्क्रीन हो गई हमारी, लॉगिन स्क्रीन हो गई, अब हम आते हैं होम स्क्रीन पे, ये भी अलग रहेगा थोड़ा सा, तो इस पे तुम्हें ध्यान देना पड़ेगा होम स्क्रीन पे। होम स्क्रीन पे खाली एक दो कॉन्सेप्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई व्यू मॉडल का इवेंट हैंडलिंग एक ही चीज़ में होता है तो इतना स्ट्रेस नहीं है उसमें, बट होम स्क्रीन पे थोड़ा ध्यान देना। पहले तो हम फिग्मा पे आ जाते हैं और उससे बेटर एक्सप्लेनेशन दे पाऊंगा मैं। इनवैलिड पासवर्ड का प्रॉम्प्ट हुआ है क्या कोड में? हम लोग ने वो केसेस को कंसिडर नहीं किया है ऐप का स्कोप कम करने के लिए, नहीं तो हमें बहुत सारे यूज केसेस पकड़ने पड़ते थे। अंबुजा यू कैन ऑल्सो थिंक अबाउट कि अगर कोई बंदा रजिस्टर करने जा रहा है और उसने ऐसी यूजर नेम डाली जो पहले से ही डेटा में एग्जिस्ट करती हो तो उसे वहां पे भी एक प्रॉम्प्ट आना चाहिए ना। एंड ऑल्सो अगर इफ यू आर जस्ट टॉकिंग अबाउट कि वेदर इज एंटरिंग द पासवर्ड राइट और रॉन्ग, तो हमने इनवैलिड क्रेडेंशियल्स का टोस्ट दिया है, अगर देखा नहीं तो मैं दिखा देता हूँ एक मिनट।
invalid credentials. ठीक है, अगर तुम देख सकती हो इधर अंबुजा, तो यहाँ पे सक्सेसफुल लॉगिन हुआ तो भाई तू होम स्क्रीन पे नेविगेट कर दे। अगर नहीं हुआ, इन द सेंस डेटा रॉन्ग है, डेटा एग्जिस्ट नहीं करता, यूजर नेम बराबर है, पासवर्ड गलत है, पासवर्ड बराबर है, यूजर नेम गलत है, कुछ भी हो, तो इनवैलिड क्रेडेंशियल्स का प्रॉम्प्ट आना चाहिए। सी आई एम नॉट रनिंग दिस ऐप बिकॉज अगर मैं रन करने जाऊंगा विदाउट इम्प्लीमेंटिंग दीज नेविगेशंस तो क्रैश हो जाएगा एंड कोई पॉइंट नहीं है। तो इसलिए थोड़ा सा पेशेंस रखते हैं हम लोग एंड नेविगेशन इम्प्लीमेंट होने के लिए रुकते हैं, फिर पूरा इम्प्लीमेंटेशन करके दिखा देंगे आपका। आई गेस मैंने तेरा ब्लॉकर क्रिएट किया, सॉरी ब्लॉकर सॉल्व किया रहेगा, अगर समझा नहीं है तो। थिंग इज माई लैपटॉप हैंग्स अ लॉट व्हेन आई प्रेजेंट द होल स्क्रीन, तो आई हैव टू सेपरेटली प्रेजेंट एवरीथिंग। आई नो इट्स इरिटेटिंग फॉर द व्यूअर्स बट थोड़ा बेयर करो। ठीक है, तो अब हम आते हैं होम स्क्रीन पे। होम स्क्रीन दिख रहा रहेगा, होम स्क्रीन पे तुम देखोगे ना तो ये जो है, ये तुम्हारी एंड्रॉयड की जो भी बैकग्राउंड है, ये मैंने बनाई नहीं है, मैंने पेंट नहीं की, ये मैंने एक इमेज को क्रॉप किया है बेसिकली। अगर इसमें दिख सकता तो अच्छा था। सी, मैंने एक इमेज को क्रॉप किया है इसमें, तो ये इमेज को क्रॉप करना मतलब बेसिकली ये एक इमेज ही है इन द सेंस। ये ऐसा कोई मतलब कोई कोई कलर नहीं है या कोई ऐसा कोई ड्राइंग नहीं है जिसे मैं इम्प्लीमेंट कर सकूँ, ये एक इमेज है। तो तुम ऐसा समझ लो तुम्हारी बैकग्राउंड में, तुम्हारी कॉलम में एक बहुत बड़ी इमेज है, उसके ऊपर, ठीक है, इमेज के ऊपर यू हैव ऑल दीज थिंग्स, लॉग आउट बटन, दिस थिंग, दिस थिंग। तो अगर तुमने बॉक्स कंपोजेबल पे थोड़ा ध्यान दिया रहेगा, तो बॉक्स के पहले ना देर वॉज समथिंग कॉल्ड अ स्टैक। स्टैक कंपोजेबल वॉज यूज टू स्टैक ईच एंड एवरी लाइक कंपोनेंट्स ऑन टू ईच अदर। जो भी तुम्हारे कंपोनेंट्स होते हैं ना यूआई के, वो एक दूसरे के ऊपर स्टैक करने के लिए। बट स्टैक को डेप्रिकेट करके बॉक्स में ही ये फीचर लाया गया था। तो मेरा आइडिया बस ये है कि हम टेक्निकली इसमें एक बॉक्स बनाएंगे बहुत बड़ा, जिसके अंदर पहली कंपोनेंट वुड बी द इमेज, सेकेंड कंपोनेंट वुड बी ऑल दीज थिंग्स, दिस टेक्स्ट, दिस लोगो, दिस थिंग एंड दिस बटन। तो एक तरीके से तुम ऑब्जर्व करो, ये तुम्हारी बहुत बड़ी कॉलम या बॉक्स, तुम जो भी पकड़ना चाहते हो, जैसे पकड़ना है तो समझ लो, उसके अंदर आई हैव केप्ट दिस इमेज एंड ऑन दैट इमेज आई एम स्टैकिंग ऑल दीज थिंग्स इन दिस डाउनवर्ड ऑर्डर। तो एक तरीके से इमेज के ऊपर है ना कॉलम ऑर्डर, ओके, कॉलम ऑर्डर में मेरा जो भी है वो सेव्ड है कॉलम के फॉर्म में। फॉलो कर रहे हो तुम लोग थोड़ा, मतलब मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, मेरा आइडिया, पीछे जो है वो तुम्हारी इमेज है, इमेज के ऊपर तुम्हारी ये चीजें एक वर्टिकल ऑर्डर में स्टोर्ड है, मतलब एक तरीके से कॉलम के फॉर्म में स्टोर्ड है। तो आइडिया क्या हुआ, तुम्हारे बॉक्स में है ना एक इमेज है और इमेज के ऊपर कॉलम है, बॉक्स में तुम कुछ भी डालते हो वो स्टैक होता है एक दूसरे के ऊपर। तो बेसिकली तुम्हारा एक बॉक्स है, वो कंसिस्ट करता है इमेज का और कॉलम का। थोड़ा फॉलो किया लोगों ने, आई गेस ओके, हम जा ओके, देन आई शुड प्रोसीड। तो अब हम आते हैं कोडिंग वाले पार्ट पे सीधा फटाक से, एक्सप्लेन दिस, क्योंकि इसमें यही समझना इम्पोर्टेंट था ऑनेस्टली, बाकी तो बहुत ईजी है, यू कैन डू इट ईजीली। लेट मी जस्ट स्टॉप माई प्रेजेंटेशन फास्ट, थोड़ा जल्दी। ठीक है, होम स्क्रीन मैंने बना दी है, यहाँ पे कंपोजेबल बनाते हैं तुम्हारा होम पेज का। ठीक है, इसमें भी व्यू मॉडल की जरूरत पड़ेगी सिंस हमें लॉगआउट इवेंट हैंडल करना है, तो व्यू मॉडल पास कर देते हैं। कॉलम से स्टार्ट करते हैं, हम थोड़ा जल्दी करेंगे इसे क्योंकि आगे का पार्ट भी है थोड़ा, वो ज़्यादा बड़ा नहीं है बट स्टिल यू डोंट वांट टू रश। मॉडिफायर अंदर आता है, मॉडिफायर मॉडिफायर डॉट फिल मैक्स साइज, बॉक्स रखते हैं एक, जो तुम्हें समझ रहा रहेगा मैंने बहुत बड़ी कॉलम बना लिया, अब मैं उसके अंदर ये सब डाल रहा हूं मेरा। ठीक है, एक बॉक्स बनाते हैं, मॉडिफायर डॉट फिल मैक्स साइज। ठीक है, इस बॉक्स के अंदर तुम जो भी डालोगे ना, इस बॉक्स स्कोप में वो एक दूसरे के ऊपर स्टैक होता है, और स्टैक कैसे होता है पता है, जो तुम पहले लिखोगे ना
वो सबसे नीचे रहेगा, जो उसके नीचे लिखोगे ऊपर, वो उसके ऊपर, वो उसके ऊपर, ऐसा समझो. तो यू स्टार्ट विद द बॉटम मोस्ट पार्ट ऑफ द स्टैक एंड द बॉटम मोस्ट पार्ट इज माई इमेज. बट एक सेकंड, आई हैव नॉट इम्पोर्टेड द इमेज इन माई ड्रॉएबल, तो मुझे वो भी करने दो एक सेकंड के लिए बस. थिंक इमेज आ गई, यस इमेज आ चुकी है. अब हम फटाक से जाते हैं. ठीक है, अब हम इमेज पे जाते हैं. हमारा हमारी जो इमेज है ना, हम फटाक से प्रिंटर रिसोर्स डाल देते हैं. एज आई सेड अर्लियर, प्रिंटर रिसोर्स ही तुम्हारा इमेजेस के लिए काम आता है. ये बंद कर देता हूँ थोड़ी स्क्रीन बड़ी करके. Okay, my mouse is lagging a lot. ये टच पैड यूज करना पड़ेगा. ठीक है, फटाक से आर डॉट आर डॉट ड्रॉएबल डॉट आर. आर डॉट ड्रॉएबल डॉट इमेज एक हो गया. कंटेंट डिस्क्रिप्शन को नल कर देते हैं अभी के लिए. मॉडिफायर को मॉडिफायर डॉट फिल मैक्स साइज कर देते हैं कि भाई इमेज मेरी पूरी स्क्रीन में आ जानी चाहिए. कॉलम है, कॉलम में मॉडिफायर डॉट फिल मैक्स साइज हो गया. सारी कंटेंट को हॉरिजॉन्टली अलाइन करके सेंटर में रख देते हैं. ये वाला कंसेप्ट तो समझ गया रहेगा ना कि इमेज को मैंने सबसे नीचे रखा और इमेज के ऊपर मेरी कॉलम आ रही है. अब कॉलम के अंदर जो भी मेरा था ना, जो लोगो था, जो मेरा टेक्स्ट था, वो मैं इसमें भरते जाऊंगा. एंड वो तो बहुत फास्ट पार्ट है, उसमें मैं ज़्यादा टाइम नहीं स्पेंड करने वाला. सेंटर हॉरिजॉन्टली हो गया, वर्टिकल अरेंजमेंट इज अरेंजमेंट डॉट टॉप. मुझे चाहिए कि मैं टॉप से स्टार्ट करूं. मैं थोड़ा स्पेस रखना चाहूंगा मेरी स्टेटस बार और मेरे पहले टेक्स्ट में. मॉडिफायर डॉट हाइट ऑफ लेट अस अज्यूम नेक्स्ट पार्ट इज टेक्स्ट. टेक्स्ट वाज रिटन इन द फॉर्मेट ऑफ पहले वेलकम टू जीडीएसई. रुको मैं फटाक से टेक्स्ट क्रिएट कर देता हूँ. एक टेक्स्ट कंपोजेबल भी बना ही सकते हैं उतने में, लेकिन आई वोंट वेस्ट माय टाइम ऑन दैट. वेलकम टू जीडीएसई था, फिर वीजेटीआई था, फिर हमारा लोगो था जीडीएसई का. लेट मी जस्ट वेलकम टू जीडीएसई स्टाइल. मैं चाहता हूँ मेरी वो मटेरियल थीम वाली H1 वाली आ जाए, थोड़ा बड़ा रहे. फॉन्ट साइज में फिर भी कस्टम डाल देता हूँ 22 SP. फॉन्ट वेट डॉट बोल्ड. ठीक है, सेम थिंग हम रिपीट करेंगे, सेम एट्रीब्यूट्स. इसमें VGTR डाल देते हैं फटाक से. ये भी होगा. हम इमेज डाल देते हैं हमारी जीडीएससी के लोगों की. इंटर है. मॉडिफायर डॉट साइज. इस पर मैं रश कर रहा हूँ क्योंकि ये इतना डिफिकल्ट नहीं है समझना, सबको समझ ही रहा रहेगा मैं क्या कर रहा हूँ. तो पेंटर रिसोर्स में आर डॉट ड्रॉएबल डॉट जी डी एस सी का लोगो नल दे देता हूँ फटाक से. ठीक है, मेरी इमेज भी हो गई. एंड देन आई वॉन्ट ऑल दिस टेक्स की भाई यू हैव सक्सेसफुली आई एम नॉट यूजिंग स्लैश एंड बिकॉज फिर वो अलाइन नहीं होएगा सेंटर में.
उसके लिए मेरे पास एक जुगाड़ू मेथड तो यही है कि मैं इसमें काम करूं सक्सेसफुली, क्रिएटेड योर फर्स्ट एंड्रॉयड ऐप। ओके आई थिंक एंड्रॉयड ऐप नीचे था, लेट मी सी माई फिग्मा। यस एंड्रॉयड ऐप नीचे था, एक बार टेक्स्ट डालनी पड़ेगी। एंड्रॉयड ऐप मैं चाहता हूँ अब बहुत बड़ी गैप हो मेरे बटन के बीच में, जो मेरा उधर लॉग आउट बटन था, ठीक है। तो मैं स्पेसर ऐड कर देता हूँ, मॉडिफायर डॉट हाइट एंड 200 dp दे देता हूँ, एकदम ज़्यादा, ठीक है। लॉग आउट बटन है, उसे फटाक से बना देते हैं। एक बटन रहेगा, वन क्लिक पे इसमें टेक्स्ट डाल देता हूँ मैं जल्दी से, लॉग आउट, ठीक है। ऑन क्लिक पे ये तुम्हारा व्यू मॉडल का यूज करके जो तुम्हारी हैंडल इनपुट इवेंट थी उसमें लॉग आउट इवेंट को हैंडल करता है। मैंने उधर डिफाइन किया था, अगर थोड़ा याद आ रहेगा तो, लॉग आउट इवेंट को हैंडल करता है। एंड ऑल दिस इज डूइंग इज वो जो तुम्हारी लॉग आउट की जो ये थी, जो तुम्हारी स्टेट थी ना, उसे ट्रू कर देता है। मतलब बेसिकली डिफाइन कर रहा है कि भाई लॉग आउट एक्चुअली करना है यूजर को। तो फिर होम स्क्रीन पे जाते हैं, इसने मतलब एक तरीके से इधर वैल्यू को चेंज कर दिया। अब हम इधर रीवेरीफाई कर लेंगे कि भाई इफ टू मॉडल डॉट लॉग आउट अगर ट्रू है तो नेविगेट कर दो टू लॉग इन स्क्रीन सच दैट यू कांट गो बैक ऑन एंड गो बैक ऑन द होम स्क्रीन। मतलब अगर तुमने एक बार लॉग आउट कर दिया ना, तुम्हें फिर से लॉग इन करना पड़ेगा वापस से आने के लिए, ठीक है। ऑन क्लिक के बाद फटाक से इसके एट्रीब्यूट दे देते हैं बटन की, बटन डिफॉल्ट्स डॉट बटन कलर्स, बैकग्राउंड कलर जैसा मैंने उसमें दिखाया था फिग्मा में येल्लो है, तो येल्लो कर देता हूँ। और जो अंडर का कॉन्टेंट है ना वो ब्लू कलर है, ठीक है। तो बटन की शेप है, मैं उसे राउंडेड कॉर्नर दे देता हूँ फटाक से, dp and I don't think so, उसके आगे कुछ है अपने पास। एक बार मैं अब ऐप रन करके दिखा देता हूँ। ठीक है, हाइड, स्टॉप प्रेजेंटिंग, एक मिनट मुझे मेरा वाइजर फॉलो तो किया रहेगा, इसमें थोड़ा फास्ट हो गया, बट आई डोंट थिंक सो कुछ एक्सप्लेन करने लायक था। आई एम प्रेजेंटिंग द रॉन्ग विंडो, सॉरी। विंडो थिंग, यप। अब मैं आपको रीरन करता हूँ। एक्चुअली मैं रीरन कर नहीं सकता क्योंकि नेविगेशन सेटअप नहीं है, बट मैं एक एक स्क्रीन, मैं होम स्क्रीन दिखा देता हूँ, चलो फॉर नाउ होम स्क्रीन को रन करके दिखा देता हूँ। होम पेज को, ठीक है, उसे रन करके दिखा देता हूँ। ग्रेडल बिल्ड हो रही है, एरर ना आ जाए बस। ओके, सो एज यू कैन सी हमने फाइनली बना दिया जो हमें बनाना था। अगर फिग्मा से कंपेयर करने जाओगे तो सेम ही है, ठीक है। तो समझ गया ना जो बॉक्स का कंसेप्ट था, बॉक्स कितना इंपॉर्टेंट है। बॉक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मैं हर तरफ काम आने वाला है। जब तुम प्रोफेशनल लेवल पे भी काम करोगे बॉक्स का बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंस है। तो अब तो समझ गया रहेगा आई गेस, ज़्यादा एक्सप्लेन करने का इसमें ज़रूरत नहीं है। डाउट्स है तो पूछ लो एंड और एल्स विल मूव टू द नेक्स्ट सेक्शन। आई एम वेटिंग एक दो मिनट के लिए। Invalid password, acha yaar, I answered this. Doubt se to pooch lo yaar fatak se. Ambuja nikal gaya aisa lag raha hai aadhe log to.
Okay, I don't think so. Doubts it. I will transfer this to Rick. Thank you. थोड़ा अटेंड करने के लिए. Now Rick will continue with the navigation वाला part. Thank you, Priyansh. My screen visible? Yes, yes. तो अभी पहले हम अभी नेविगेशन पे जाएंगे, तो उसके लिए सबसे पहले उसका पैकेज बना लेते हैं. तो ये इधर जाके राइट क्लिक इन न्यू पे पैकेज और पैकेज का नाम नेविगेशन रखेंगे. एंटर. नेविगेशन नाम का एक नया फोल्डर बन गया और फिर इसमें हम लोग एक क्लास बनाएंगे. तो ये वाला ऑप्शन कोटलिन क्लास फाइल, इसको सिलेक्ट करो और इसका नाम, ये क्लास का नाम स्क्रीन्स रखेंगे. तो इसमें हम लोग हमारे सारे स्क्रीन स्टोर करेंगे और ये होगा टाइप सील्ड क्लास का. और तो इस सील क्लास को हम एक पैरामीटर देंगे राउट रूट्स करके, जिसका टाइप स्ट्रिंग रहेगा. और इसमें अभी हम लोग अपने जितने स्क्रीन्स बनाए, हमने जो लॉगिन स्क्रीन, रजिस्टर स्क्रीन, होम स्क्रीन, ये सब डिफाइन करेंगे नेविगेशन के लिए. तो हमें पता नहीं है क्या टाइप के होंगे, तो हम लोग इसको ऑब्जेक्ट ऐसे डिक्लेयर करेंगे ऑब्जेक्ट. और फिर पहला हम लोग का स्क्रीन था लॉगिन स्क्रीन, इसका टाइप होगा स्क्रीन्स. और इसको एक रूट चाहिए तो वो देंगे हम लोग लॉगिन स्क्रीन करके. रिक थोड़ा जोर से बोलेगा तो आवाज नहीं आ रहा है. अच्छा तो ठीक है. फिर अभी और एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे हम लोग, जिसका नाम रखेंगे रजिस्टर स्क्रीन के लिए. और ये भी स्क्रीन का टाइप होगा एक. और इसको एक रूट चाहिए जो स्ट्रिंग होना चाहिए, तो वो रखेंगे रजिस्टर स्क्रीन. और एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे होम स्क्रीन करके, होम स्क्रीन के लिए होम स्क्रीन, जो जिसका टाइप भी स्क्रीन ही रहेगा. और उसमें हम लोग स्ट्रिंग पास करेंगे तो उसके लिए, तो इसका होम स्क्रीन ऐसे पास करते होम अंडरस्कोर स्क्रीन. ठीक है, तो ये सील्ड क्लास बन गया जिसमें हम लोग ना हमारे स्क्रीन ऐसे स्टोर किया, तुम समझ सकते हो. तो अभी और एक क्लास बनाएंगे हम लोग, नहीं मतलब एक कोटलिन फाइल बनाएंगे नेविगेशन हैंडल करने के लिए. तो उसका नाम रखेंगे ये ऐप नैप. और वो कोटलिन फाइल टाइप रहेगा कैंसल. तो एक कंपोजेबल बनाएंगे हम लोग, ऐड कंपोजेबल. फंक्शन जिसका नाम रहेगा ऐप नैप. और इसमें हम लोग पास क्या करेंगे कि एक नैप कंट्रोलर नेविगेशन कंट्रोल करने के लिए, और जिसका टाइप होगा नैव होस्ट कंट्रोलर के सेकंड ऑप्शन ये वाला. और ये कर्ली ब्रैकेट्स डिफाइन कर देता हूँ, एरर आते रहेगा. और क्योंकि हम लोग व्यू मॉडल्स भी हम लोग पास करेंगे स्क्रीन्स अपने स्क्रीन्स पे, तो हम लोग व्यू मॉडल भी देंगे. व्यू मॉडल ठीक है. अभी हम लोग तो
अभी हम लोग क्या यूज करेंगे, नैव होस्ट, नैव होस्ट ये फंक्शन का यूज करेंगे नैव जो नेविगेशन ग्राफ है पूरा वो बनाने के लिए। तो इसको एक नैव कंट्रोलर चाहिए, तो हम जो पैरामीटर ले रहे हैं ये फंक्शन के लिए उसे पास करेंगे। ये ग्राफ हमें नहीं चाहिए, हम यूज करेंगे जो कंपोज का अपना मेथड स्टार्ट डेस्टिनेशन। स्टार्ट डेस्टिनेशन कहाँ से होगा, लॉग इन स्क्रीन से। लॉगिन अंडरस्कोर स्क्रीन तो ये एक नैव ग्राफ बिल्डर हमें प्रोवाइड करता है नेविगेशन का ग्राफ बनाने के लिए। तो यहाँ पर हम लोग को एक फंक्शन मिलता है कंपोजेबल करके, जिससे हम लोग सब ये स्क्रीन्स बना सकते हैं। और अभी तक इतना जो बोला है वो समझा ना सबको? यस नो कुछ बोल दो अगर हो तो। ठीक है मैं समझूंगा समझा। तो हाँ ठीक है, अंबुजा को समझा। तो फिर कंपोजेबल, और इसमें हम लोग को रूट देना है। तो जो स्क्रीन जो हमने जो फोल्डर बना वो इसलिए बना स्क्रीन, पहले हम लॉगिन स्क्रीन के लिए रूट बना, तो लॉगिन स्क्रीन डॉट रूट, ये रूट दिया। और मतलब जब ये रूट अगर यूजर चूज करता है तो तब कौन सा स्क्रीन दिखना चाहिए, तब दिखना चाहिए लॉगिन स्क्रीन। तो लॉगिन स्क्रीन का फंक्शन जो लॉगिन पेज अभी जैसे प्रियांश ने पहले दिखा कि व्यू मॉडल मांगता है, तो हम लोग ये व्यू मॉडल पास कर देंगे इसमें। व्यू मॉडल कि उसका अच्छा इस ये लॉगिन व्यू मॉडल मांगते हैं, या लॉगिन व्यू मॉडल लेना पड़ेगा। लॉगिन व्यू मॉडल ठीक है, तो एक लॉगिन व्यू मॉडल दिया। अभी ये लॉग इन पेज भी नेविगेशन करता है, मतलब लॉग इन पेज से हम या रजिस्टर पेज में जाते हैं या तो फिर होम पेज में जाते हैं। तो इसलिए इसको एक नैव कंट्रोलर इसको भी देना पड़ेगा। तो हम लोग इसलिए लॉग इन पेज में जाएंगे और एक पैरामीटर डिफाइन करेंगे उसके लिए नैव कंट्रोलर के लिए। नैव कंट्रोलर इसका टाइप होगा नैव होस्ट कंट्रोलर। हाँ अच्छा, तो अभी यहाँ पर भी हमें नैप कंट्रोलर पास करना पड़ेगा। तो ये जो पैरामीटर में लिया है वो हम लोग दे देंगे। तो ये हो गया पहले लॉग इन स्क्रीन के लिए नेविगेशन। अभी फिर होम स्क्रीन के लिए नेविगेशन बनाते हैं। तो कंपोजेबल फंक्शन जो है ये एक रूट मांगेगा स्ट्रिंग, तो वो पास कर देंगे जो स्क्रीन जो पहले फंक्शन बनता है उसे स्क्रीन डॉट होम स्क्रीन ऑब्जेक्ट, और उसका जो रूट है वो चाहिए। ठीक है, अभी फिर जब इसको सिलेक्ट करते तो होम पेज हमारा खुलना चाहिए। तो होम पेज फंक्शन ये भी एक व्यू मॉडल मांगता है अपना लॉग इन व्यू मॉडल टाइप का, तो फिर उसको पास कर देंगे लॉग इन व्यू मॉडल। तो अभी ये भी नेविगेशन करेगा कि इसको होम पेज से वापस लॉग इन पेज में जाना पड़ेगा ऐसे। तो इसको भी हमें एक नैव कंट्रोलर देना पड़ेगा। तो हम होम पेज में जाएंगे और वापस जाके इसको भी नेविगेशन नैव कंट्रोलर चाहिए ऐसा पैरामीटर डिफाइन कर देंगे। ठीक है, फिर अभी कहा गया वो, हाँ ऐप नैव। तो फिर आप इसको नैव कंट्रोलर प्रोवाइड करते हैं, नैव कंट्रोलर इसको चाहिए नैव कंट्रोलर। हाँ ठीक सर, ठीक है। और अभी हम लोग अपना तीसरा स्क्रीन डिफाइन करेंगे जो है रजिस्टर स्क्रीन। तो स्क्रीन डॉट रजिस्टर स्क्रीन और उसका रूट। तो जब ये रूट कोई सिलेक्ट करता है
क्या उसका दिखना चाहिए, रजिस्टर पेज उसके लिए ओपन होना चाहिए। तो रजिस्टर पेज और व्यू मॉडल मांगते तो हम लोग अपना व्यू मॉडल इसको पास कर देंगे। और कभी रजिस्टर पेज से भी हम लोग जब रजिस्ट्रेशन खत्म करते तो होम पेज में जाते हैं, तो इसको भी इसलिए नैप कंट्रोलर चाहिए। तो इसलिए हम रजिस्टर स्क्रीन पर जाएंगे और इसके लिए भी नैप कंट्रोलर चाहिए, ये पैरामीटर लिख देंगे नैप कंट्रोलर और नैप कंट्रोलर चाहिए ऐसे, ठीक है। तो अभी फिर से जाएंगे ऐप नेम में और यहाँ पर इसको नैप कंट्रोलर प्रोवाइड कर देंगे, नैप कंट्रोलर। तो ये हम लोग का हो गया है पूरा सब नेविगेशन ग्राफ बना के पूरा। तो अभी कितना हो गया हम लोग का, अभी हम लोग लॉग इन स्क्रीन पे पूरा नेविगेशन का काम खत्म करेंगे पहले। तो हाँ ये रहा। तो अगर जब व्यू मॉडल डॉट सक्सेसफुल लॉगिन सक्सेसफुल होता है तो हमें होम पेज पे रिडायरेक्ट होता है, हम लोग को होम पेज पे जाना है। तो क्या यहाँ पर क्या लिखेंगे फिर कि जो नैप कंट्रोलर हम लोग ले रहे हैं और लॉगिन स्क्रीन का एज अ पैरामीटर तो उसको यूज करेंगे। तो नैप कंट्रोलर ये आ गया ऑप्शन पहला वाला, फिर डॉट नेविगेट करके आएगा, इसमें हम लोग को ये देना है नेविगेशन का रूट देना। तो रूट क्या है, स्क्रीन ये आ गया, स्क्रीन क्लास का हम लोग का स्क्रीन सील्ड क्लास, हाँ स्क्रीन सील्ड क्लास का होम स्क्रीन उसका रूट। तो ये हो गया, अभी जब सक्सेसफुल लॉगिन सक्सेसफुल होगा तो ये होम स्क्रीन पर चले जाएगा। वैसे ही जब वापस रजिस्टर स्क्रीन पे हम लोग को जाना है कि अगर रजिस्टर नहीं किया पहले से तो रजिस्टर स्क्रीन पे हम लोग को जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर इसलिए नैप कंट्रोलर जो बनाया था हमने वो नैप कंट्रोलर डॉट नेविगेट डॉट स्क्रीन डॉट रजिस्टर स्क्रीन सॉरी हाँ रजिस्टर स्क्रीन और उसका रूट चाहिए जो स्ट्रिंग है। तो वही, तो अभी ये लॉग इन स्क्रीन का हो गया सब नेविगेशन का पार्ट, अभी रजिस्टर स्क्रीन पे। अभी तक जो मैंने बताया वो हुआ क्या, या ज्यादा फास्ट हो रहा है स्लो हो रहा है कुछ? तो मेरे को लग रहा है सही स्पीड पे ही जा रहा हूँ मैं। हाँ तो फिर अभी रजिस्टर स्क्रीन का नेविगेशन खत्म करते हैं। तो रजिस्टर स्क्रीन में जब हम लोग रजिस्टर करते हैं तो उसके बाद हमें होम स्क्रीन पे जाना है। तो यहाँ पर भी वो सेम वैसे ही करेंगे जैसे लॉग इन स्क्रीन में, क्योंकि नेविगेट नैप कंट्रोलर डॉट नेविगेट और स्क्रीन डॉट फिर होम स्क्रीन पे जाना है ना यहाँ से। तो होम स्क्रीन डॉट इसका रूट लेंगे जो स्ट्रिंग है, क्योंकि नेविगेट को स्ट्रिंग देना पड़ता है नेविगेशन का। तो ये हो गया, अभी हम लोग रूट्स पे जाएंगे। तो ये रजिस्टर स्क्रीन पे शायद इतना ही था, हाँ इतना ही था नेविगेशन के लिए और कुछ नहीं था। था क्या एक बार चेक कर लेता हूँ, नहीं था। तो अभी होम स्क्रीन का नेविगेशन खत्म करते। तो होम स्क्रीन पे क्या है कि लॉग आउट की लॉग आउट बटन जब हम लोग क्लिक करते हैं तो हम लोग को वापस लॉग इन स्क्रीन पे जाना है। और अगर रजिस्टर स्क्रीन से भी होके गया है तो फिर भी हम लोग को लॉग क्या बोलते हैं लॉग इन स्क्रीन पे ही जाना है हमें। तो उसके लिए क्या मेथड यूज करेंगे कि नैप कंट्रोलर डॉट नेविगेट और इस पे लिखेंगे लॉग इन स्क्रीन पे जाना ना हमें। तो स्क्रीन डॉट
आपका आ गया लॉगिन स्क्रीन डॉट राउट ये, और इसके बाद एक कर्ली ब्रैकेट्स लगाएंगे इसके बाद, फिर ये नैप ऑप्शन मिल रहा देता है, तो ये क्या पॉप अप टू मतलब कि जैसे अभी मैंने थोड़ी देर पहले बोला कि लॉगिन स्क्रीन से भी हम होम स्क्रीन में जा रहे हैं, या लॉगिन स्क्रीन से फिर रजिस्टर स्क्रीन फिर होम स्क्रीन ऐसे भी जा रहे हैं, लेकिन एग्जिट करते वक्त हमें हमेशा लॉगिन स्क्रीन पे जाना है, तो पॉप अप टू वही करता है, बीच में भी अगर कोई स्क्रीन है समझो जैसे अभी रजिस्टर स्क्रीन हमारे केस में, तो वो सबको भी पॉप करके सीधा लॉगिन स्क्रीन पे जाएगा, तो पॉप अप टू यहाँ पर एक रूट देना पड़ेगा, उसका रूट क्या है स्क्रीन डॉट होम स्क्रीन, मतलब होम स्क्रीन से हमें पॉप करते हुए जाना है कहाँ तक लॉगिन स्क्रीन तक, और मतलब होम स्क्रीन और लॉगिन स्क्रीन के बीच वाले सब पॉप आउट हो जाएंगे, जैसे कल मैंने तुम लोग को बताया था कि नेविगेशन में कैसे रहता है कि एक स्टैक जैसा एक स्क्रीन एक के ऊपर स्टैक जैसा होते रहता है, तो अभी जब हम लोग के बैक स्टैकिंग करना रहता है तो वो ऊपर वाले स्क्रीन सब पॉप आउट होते रहते हैं ऐसा, ठीक है। तो फिर अभी पॉप आउट करना है हमें कैसे लॉगिन स्क्रीन तक हमें पॉप आउट करना है, कहाँ से पॉप आउट करना है होम स्क्रीन तक, लेकिन अभी मैं अगर इसको ऐसे ही छोड़ दूंगा तो क्या होगा सिर्फ रजिस्टर स्क्रीन पॉप आउट होगा और होम स्क्रीन नहीं होगा, तो ये होम स्क्रीन पे रुक जाएगा, तो होम स्क्रीन को भी पॉप आउट करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि पहले कर्ली ब्रेसेस लगा और फिर लिखो इंक्लूसिव एक बुलियन है जिसको ट्रू कर दो, तो इंक्लूसिव को ट्रू करने से क्या होगा कि मतलब वो अभी पॉप आउट करेगा इंक्लूसिव होम स्क्रीन, मतलब होम स्क्रीन को भी लेके सब पॉप आउट का पूरा फंक्शन करेगा, तो इसमें होम स्क्रीन में शायद इतना ही था हम लोग का नेविगेशन का पार्ट, एक बार चेक कर लेता हूँ, हाँ इतना ही था। अभी मेन एक्टिविटी में जाएंगे हम लोग, मेन एक्टिविटी में हम मैंने पहले से यहाँ पर व्यू मॉडल और नैप कंट्रोल हम लोग का डिफाइन करके रखा है, तो लेट इनिट बार, लेट इनिट से क्या होता है कि लेट इनिट जब हम लोग लिखते तो हम लोग बेसिकली ये बोल रहे कंपाइलर को कि ये वेरिएबल है जिसको हम लोग रन बाद में इनिशियलाइज करेंगे, अभी इसका वैल्यू ये नली है, तो बाद में हम लोग इसको इनिशियलाइज कर रहे हैं व्यू मॉडल और नैप कंट्रोलर बना रहे हैं हम लोग, तो अभी हम लोग हमारा ये जो ऐप नैप मेथड है इसको कॉल करेंगे क्योंकि हमें नेविगेशन करना पूरा, तो ऐप नैप इसको नैप कंट्रोलर से व्यू मॉडल से, तो नैप कंट्रोलर के लिए नैप कंट्रोलर पास करेंगे और व्यू मॉडल के लिए व्यू मॉडल पास करेंगे, अरे सॉरी हाँ व्यू मॉडल आ गया, ठीक है। तो इतना ही था नेविगेशन का, और अब हम लोग का ऐप पूरी तरीके से बन चुका है, तो यहाँ तक सब लोग फॉलो कर पाए, हुआ कुछ डाउट्स है इसमें या कुछ नहीं फास्ट हो गया नहीं समझा या छूट गया कुछ है तो बोल दो। लास्ट वाला पार्ट वापस बताओ, मतलब ये इसका ना मेन एक्टिविटी डॉट के टी में जो किया वो ना, या होम स्क्रीन का भी बताना। जो स्क्रीन पे दिख रहा है वो ना ये वाला, अच्छा ठीक है ये वाला ठीक है हाँ। तो कुछ नहीं, हमने जो मेन जो हम लोग का मेन एक्टिविटी डॉट के टी फाइल है, तो इसमें हमने जो पहले जो ऐप नैप कंपोजेबल हमने डिफाइन किया था उसको हम लोग यहाँ कॉल कर रहे हैं, तो अभी ऐप नैप कॉल क्यों कर रहे हैं क्योंकि यहाँ से वो पूरा नेविगेशन कंट्रोल करेगा, तो ऐप नैप क्या हम लोग ने एक पैरामीटर्स में क्या लिया हमने कि नैप कंट्रोलर लिया है एक जो नैप होस्ट कंट्रोलर टाइप का होना चाहिए, और एक व्यू मॉडल लिया जो लॉगिन व्यू मॉडल टाइप का होना चाहिए, तो पहले
मैं उनको वेरिएबल मैंने दो बनाया, एक व्यू मॉडल का जो लॉग इन व्यू मॉडल का है और नैप कंट्रोल दिए। तो नैप कंट्रोलर क्या होता है कि कल जैसे भी जैसे मैंने कल बताया था कि नैप कंट्रोलर जो नेविगेशन जो है कि कहाँ से कहाँ जा रहे हैं वो सब जो डेटा रहता है मेटा डेटा उसका वो हिसाब रखता है, वो स्टोर करके रखता है और नेविगेशन को कंट्रोल करता है उस हिसाब से। तो वैसे तो फिर व्यू और लेट इनिट का मतलब तो समझा ही रहेगा। तो व्यू मॉडल, फिर हमने व्यू मॉडल जो फंक्शन है ये इनबिल्ट ही रहता है, उससे हमने व्यू मॉडल बनाया। और नैप कंट्रोलर, ये कल भी मैंने बताया था कि रिमेम्बर नैप कंट्रोलर, ये फंक्शन हमें एक नैप कंट्रोलर प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो हमने ये बनाया, तो फिर हमने फिर उसके बाद हमने अपना नैप ऐप नैप जो फंक्शन है उसको कॉल किया, और उसको कॉल करके उसको अभी दो पैरामीटर चाहिए, एक नैप कंट्रोलर और एक व्यू मॉडल। तो वो हमने पास कर दिया, जो ऊपर ये दो बनाया था वो उसको नीचे दो पास कर दिया। समझा अंबुजा? हाँ ठीक है। तो अभी ऐप रन करके देखते हैं। मैं एमुलेटर पे इसको रन करके देख करूंगा। ग्रेडल बिल्ड हो रहा तो और टाइम लगता है ग्रेडर बिल्ड होने में। हाँ हो गया ग्रेडल बिल्ड, अभी ऐप रन होगा, इंस्टॉल हो रहा है। हाँ हो गया। ऐप रन हो गया। स्लो चल रहा है। हाँ तो अभी समझो मैं रजिस्टर पहले से नहीं किया, जो न्यू टू दिस लॉगिन रजिस्टर ये बटन दबाऊंगा तो रजिस्टर पेज में आ गया। अभी मैंने रजिस्टर किया तो मैं पहले लॉगिन पेज पे वापस जाऊंगा, तो अपना मैं क्रेडेंशियल्स यहाँ पर डालूंगा और या फिर पासवर्ड। अभी लॉगिन करूंगा और मैं होम स्क्रीन पे जाना चाहिए, ये आ गया। तो अगर ये स्क्रीन तुम लोग को दिख रहा है तो तुम लोग ने अपना पहला एंड्रॉयड ऐप सक्सेसफुली बना लिया, कॉन्ग्रेचुलेशंस। और अभी लॉगआउट भी बटन टेस्ट कर लेते, लॉगआउट करने से मैं होम लॉग इन स्क्रीन पे वापस आ जा रहा हूँ। तो इतना ही था ये ऐप के लिए, कुछ डाउट्स है तो उसके लिए मैं रुकता हूँ 5 मिनट। और इसके बाद सचित तुम लोग को ये सेशन कंक्लूड करेगा। सचित ओवर टू यू। हाँ कोड कहाँ प्रोवाइडेड होगा? कोड का हम लोग गिटहब पे दे देंगे और उसका लिंक तुम लोग को दे देंगे। सो हम लोग कोड्स तुम्हें प्रोवाइड कर देंगे। सो थैंक यू एवरीवन हुएवर जॉइंड अस ड्यूरिंग द 3-day वर्कशॉप। सो हमने एक कॉम्पिटिशन रखा है एट द एंड ऑफ द वर्कशॉप। सो ये जो हमने ऐप बनाया इसे तुम्हें और ब्यूटीफाई करना है, जो भी तुम एनिमेशन हमने तुम्हें इंट्रोड्यूस कराया था वो यूज़ कर सकते हो, या फिर तुम्हारा जो भी एक तुम्हें यूआई का एलिमेंट डालना है, या फिर कैसे भी तुम्हें अपना यूआई और अच्छा करना है वो तुम कर सकते हो। तुम्हारे पास 1 week का टाइम होगा, नेक्स्ट सैटरडे दैट इज 18th February को तुम्हें सबमिट करना होगा और तुम्हें गिटहब पे वो अपलोड करना है अलॉन्ग विद अ वीडियो ऑफ योर यूआई एंड इमेजेस ऑफ योर यूआई, उसी गिटहब के रेडमी में डालना है।
और वो GitHub का लिंक अलॉन्ग विथ योर नेम एंड ईमेल आईडी यू कैन ईमेल एट dscvjk@gmail.com एंड टॉप थ्री कंटेस्टेंट्स वुड गेट अ प्राइज फ्रॉम dscvjk. सो ट्राई करो कि जो भी तुमने 3 दिन में सीखा है उसको अप्लाई करो, कुछ अपने से खुद से सीखो एनिमेशंस या फिर जो भी पार्ट तुम्हें इंटरेस्टिंग लगे वो पार्ट सीख के तुम लोग इस यूआई को और बनाओ अच्छे से. अगर तुम लोग चाहिए तो कुछ अलग टाइप का नेविगेशन भी बना सकते हो, चाहिए तो रिसेट पासवर्ड का भी एक नेविगेशन स्क्रीन बना सकते हो, ऐसा तुम्हारे पे. जो भी तुम्हें यूआई और अच्छा बनाना है, फंक्शनैलिटी नहीं होगा तो भी चलेगा, जितना फंक्शनैलिटी अभी है उतना ही होगा तो भी चलेगा, बस यूआई पे तुम्हें और कंपोज यूज करके तुम्हें और अच्छा यूआई बनाना है. सो दैट इज इट. थैंक यू फॉर जॉइनिंग टुडे एंड दिस वुड बी द एंड ऑफ द एंड्रॉयड वर्कशॉप.